إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار قال سبحانه وتعالى واستعينوا بالصبر والصلاة وقال النبي صلى الله عليه وسلم وصلوا كما رأيتموني أصلي نماز دنیا میں اللہ تعالیٰ کی مدد حاصل کرنے کا ذریعہ ہے اور آخرت میں اللہ تعالیٰ کی طرف سے نور کے حاصل کرنے کا ذریعہ ہے. یہ وہ چیز ہے جو قیامت کے دن سب سے پہلے اسی چیز کا حساب ہونے والا ہے. یہ وہ چیز ہے جو دنیا میں ایمان والے بندوں کو نہ صرف یہ کہ اللہ تعالیٰ کی مدد کا حقدار بناتی ہے بلکہ اسی کے ساتھ ساتھ انسان کے کردار کو صحیح کرتی ہے. اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں فرمایا وَاسْتَعِينُوا بِالصَّبْرِ وَالصَّلَاةِ وَاسْتَعِينُوا بِالصَّبْرِ وَالصَّلَاةِ اللہ سے استعانت کرو, اللہ سے مدد چاہو. اور دو چیزیں اللہ تعالیٰ نے اللہ کی مدد کے ذریعے کے طور پر بیان کی ہیں, ایک صبر اور دوسرے صلاۃ نماز. انسان پر مختلف قسم کے حالات آتے ہیں, کبھی ذاتی اور کبھی معاشرتی. ان دونوں صورتوں میں بلکہ تمام صورتوں میں اللہ تعالیٰ نے ایمان والوں سے کہا کہ تم اللہ کی مدد حاصل کرو, ایک صبر کے ذریعے اور دوسرے صلاۃ کے ذریعے سے. صبر یہ ہے کہ ایک انسان کسی بھی حالت میں ذاتی جذبات کے تحت کوئی قدم نہ اٹھائے, وہ علم کی روشنی میں اللہ کی مرضی کو سامنے رکھ کر اپنے جذبات کے مقابلے میں شریعت کو ترجیح دیتے ہوئے عمل کرے. وہ چلنے کے موقع پر چلے اور رکنے کے موقع پر رکے. صبر پابندی کا نام ہے, صبر بے عملی نہیں ہے. صبر ڈسپلن کا نام ہے کہ ایک آدمی کے مزاج میں, ایک آدمی کے عمل میں, یہاں تک کہ اس کی سوچ میں ڈسپلن پیدا ہو جائے. ایک جانور میں ڈسپلن نہیں ہوتا ہے, وہ جو چاہے کرتا ہے, چاہے راستہ ہو چاہے کہیں اور ہو, اس کی مرضی. سبزی کی گاڑی پر جائے گا, وہاں پہ منہ ڈال دے گا, کنٹرول نہیں ہے, ڈسپلن نہیں ہے. ذاتی جذبات کے تحت کچھ کہنا کرنا, جبلت کے تابع ہو جانا, جس کو ہیومن انسٹنکٹ آپ کہتے ہیں, کہ اندر سے جی چاہ رہا ہے بس, جو جی چاہ کیا, کوئی پابندی نہیں, کوئی رکاوٹ نہیں. اسلام یہ نہیں سکھاتا ہے. اسلام ایمان والوں کو اپنے جذبات کو, اپنی چاہتوں کو دین, شریعت اور علم کے تابع کرنا سکھاتا ہے. جب جو جی میں آیا کر لیا, خوشی میں خوشی منائے, غصے میں کچھ بھی غصہ کہیں بھی نکال دیا, اسلام نہیں سکھاتا ہے. تو مسائل انسان پر آتے ہیں, کبھی اکیلے ایک آدمی پر آتے ہیں, کبھی پوری قوم پر آتے ہیں. ان مسائل میں ایک آدمی کو کیا کرنا چاہیے؟ کیا ان مسائل میں اپنے جذبات کے تابع ہو کر کچھ بھی کرے؟ اسلام نہیں سکھاتا ہے. وَاسْتَعِينُوا بِالصَّبْرِ وَالصَّلَاةِ,
सब्र के माने हैं रुकने और जमने के। एक आदमी हक पर जमा रहे, टूटे नहीं। एक आदमी अपने आप को पाबंद रखे, आजाद नहीं हो जाए। एक आदमी अपने आप को उसूलों पर बाकी रखे, उसूलों को बेच न दे, वो मुतासिर न हो, बल्कि वाकई वो करे जो उसको करना चाहिए। वो अपने जज्बात को काबू में रखे, और जज्बात को काबू में रखना बहुत मुश्किल काम है। इसीलिए अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, लैस शदीद बिस्सुरा इन्नम शदीद अल्लज़ी यमलिकु नफ्सहु इंदल गज़ब। लैस शदीद बिस्सुरा, बहादुर वो नहीं जो कुश्ती में, पहलवानी में किसी को पछाड़ दे। ये बहादुर है, हमारे यहां तो इसी को बहादुर कोई कहेगा, बहुत धुलाई किया उसने, इसकी बहुत मारा उसको, उठा के पटक दिया, तो ये तो बहुत बहादुर है, ये पहलवान है। असल बहादुर ये नहीं, उसकी अपनी फील्ड है, कुश्ती के मैदान में वो बहादुर है, लेकिन जिंदगी के मैदान में सुबह से लेकर शाम तक की जिंदगी, 24 घंटे, हफ्ता, महीना, साल, जिंदगी, इसमें बहादुर कौन है? इन्नम शदीदुल्लज़ी यमलिकु नफ्सहु इंदल गज़ब। आपने फरमाया कि वाकई शदीद, वाकई पहलवान, वाकई ताकतवर, वाकई बहादुर वो है जो गुस्से में अपने आप पर काबू पाए। क्यों? गुस्सा जब आता है तो आदमी को समझ में नहीं आता कुछ। गुस्सा इंसान की अक्ल पर पर्दा डाल देता है। गुस्सा ऐसा है जैसे किसी गाड़ी को चालू रख के आप उसका ड्राइवर उतार दें उसमें से, क्या होगा आप जानते हैं, बताने की जरूरत नहीं है, तो गाड़ी जाएगी, कहीं भी टकराएगी। तो इस्लाम ने इंसान के जज्बात को ख़त्म नहीं किया है, खुशी, गम, गुस्सा, ये सारे जज्बात इंसान में हैं, कयामत तक बाकी रहेंगे, आप इसको ख़त्म नहीं कर सकते, कोई डॉक्टर इसको ख़त्म नहीं कर सकता है। लेकिन इन जज्बात में आदमी अपने आप को छोड़ न दे, खोए नहीं, वो उसूलों का धागा छोड़े नहीं, उसूलों की रस्सी छोड़े नहीं, वो अपने आप को उसूल पर बाकी रखे और ऐसा कुछ न करे जिससे समाज में खराबी पैदा हो। इसको याद रखें, खुसूसन मैं मौजूदा हालात के पस मंज़र में भी कह रहा हूँ, इसलिए कि यानी दुनिया भर में मुसलमान परेशान हैं, और इसमें कोई शक नहीं है कि मुसलमान वाकई परेशान हैं, और ऐसे दिन क़यामत तक रहते हैं, एक के बाद एक दिन, कभी अच्छे दिन आते, कभी तकलीफ़ और मुसीबत के दिन आते हैं, अच्छे बुरे हालात आते रहते हैं, सर्दी गर्मी बारिश चलता रहता है, कौमों का मामला चलता रहता है, आप क़यामत तक इसको हल नहीं कर पाओगे, ख़त्म नहीं कर पाओगे। सब खुश रहें, सब अच्छे रहें, ऐसा नहीं होता है, होता रहता है, किसी का किसी से टकराव, किसी का किसी से मामला खटकता है, चाहे पर्सनल लाइफ में हो, चाहे कौमों की ज़िंदगी में हो, ऐसा होता रहता है। लेकिन मुसलमान को चाहिए कि वो रिएक्शनिस्ट न बने, कि जाती जज्बात कुछ हो गया अचानक, वो बिला सोचे समझे कुछ भी रिएक्ट करे, मुसलमान को ऐसा नहीं होना चाहिए। इस्लाम मुसलमान को सिखाता है सोच समझ के आदमी कदम उठाए, ऐसा कोई कदम ना उठाए जिससे समाज में फितना और फसाद हो, समाज में अमन दरहम बरहम हो, ऐसा कोई कदम नहीं उठाना चाहिए। ये बात हमेशा हमेशा आप याद रखें, इस्लाम ऐसा दीन नहीं है जो आदमी को ज़ाती जज्बात के तहत कदम उठाना सिखाता है। इसीलिए आप देखें कि मुसीबत में अल्लाह ने क्या फरमाया कि वस्तईनु बिस्सब्र वस्सलाह, अल्लाह की मदद हासिल करो सब्र के जरिए से, दीन पर जमते हुए, अपने आप को गलत काम से काबू में रखते हुए। सब्र का मतलब ये नहीं कि आदमी चुपचाप बैठा रहे, सब्र का मतलब ये है कि आदमी ऐसा कुछ ना करे जो गलत हो, ऐसा करे जो बेहतर हो, अच्छा हो, समाज की भलाई जिसमें हो, अपनी जात के एतबार से भलाई जिसमें हो, सोचा समझा काम करे, ऐसा नहीं कि जज्बात में उठ के कुछ भी करे। वस्तईनु बिस्सब्र वस्सलाह, तो एक चीज सब्र है और दो सलाह, नमाज। नमाज भी अल्लाह ताला की मदद का जरिया है, इसीलिए अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के नबी और रसूल हैं। काना इदा हज़बहु अम्रुन सल्ला, जब आपको ऐसी कोई हालत पेश आती जो फिक्र और गम की होती तो आप नमाज की तरफ मुतवज्जा हो जाते हैं। तो नमाज एक ऐसा अमल है
जो दुनिया में अल्लाह की मदद हासिल करने का बेहतरीन जरिया है। और ये वो अमल है कि जो इंसान के किरदार को भी सही करता है। इन सलात तन्हा अनिल फहशा वल मुनकर, यकीनन नमाज रोकती है, बाज रखती है एक इंसान को बुरे कामों से और बेहयाई के कामों से। नमाज आदमी जब पढ़ता है तो अपने हाथ, अपनी निगाह, अपने कदम, अपने घुटने, अपनी पेशानी, जो चीज़ जिस तरह से रहना चाहिए, पाबंदी की प्रैक्टिस करता है। अपने बदन को काबू में रखने की एक वो प्रैक्टिस है, एक्सरसाइज है कि एक इंसान याद करता है कि मेरा रब, मेरे रब के आगे मैं जवाबदेह हूँ, अपनी ज़िंदगी के बारे में मुझको जवाब देना है। तो नमाज इंसान को पाबंदी सिखाती है। लिहाजा जो आदमी वाकई ज़ाहिरी और बातनी एतबार से नमाज का सही एहतमाम करता है, उसकी ज़िंदगी में आपको आज़ादी नहीं दिखाई देगी, वो पाबंद इंसान होता है, वो तकवा अपने अंदर और अपने बदन में, अपने आमाल में, अपनी ज़िंदगी में पाता है। लिहाजा नमाज का ख़ास एहतमाम एक मुसलमान की ज़िंदगी में होना चाहिए। लेकिन अफसोस की बात यह है कि हमारे बहुत सारे मुसलमान भाई 5 वक्त की नमाज़ों का एहतमाम नहीं कर पाते हैं, और जो करते हैं उनका भी अलमिया ये है कि वो नमाज को सही तौर से वाकई उसूल आदाब, ज़वाबित, शरायत और जो भी चीज़ें उसकी हैं, फ़राइज़ हैं, उसमें सुनन है, जो भी चीज़ें हैं, जैसी नमाज होना चाहिए वैसा उसका एहतमाम नहीं कर पाते हैं। कैसी नमाज पढ़ना चाहिए किसी और से पूछने की ज़रूरत नहीं। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद फरमाया, वसल्लु कमा रअयतुमूनी उसल्ली, नमाज वैसी पढ़ो, वैसे पढ़ो जैसे मुझको पढ़ता देखते हो। वसल्लु कमा रअयतुमूनी उसल्ली, जैसे तुमने मुझको नमाज पढ़ता देखा है तुम वैसे नमाज पढ़ो। मालूम हुआ, ये बुखारी की हदीस है, मालूम हुआ कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नमाज के सिलसिले में हमको ये ताकीद की है कि हम वैसी नमाज पढ़ें जैसी अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पढ़ा करते थे। रुकू कैसा, सज्दा कैसा, क़याम कैसा, हाथ कैसे बांधना, क्या करना, ये सारी चीज़ें हमको कहाँ देखना चाहिए, ये अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहादीस में हमको देखना चाहिए। बहुत सारे लोग कहते हैं भाई बाप दादा ऐसी पढ़ते आए तो हम भी वैसी पढ़ेंगे। बाप दादा को अल्लाह ने नबी और रसूल बनाकर नहीं भेजा है, बाप दादा को अल्लाह ताला ने नबी की इत्तिबा का हुक्म दिया, और हमको भी और हमारे पोते नवाज़ों को भी। यानी बाप दादा होने से उनका ये शर्फ हासिल नहीं हो जाता उनको कि हम उनकी तकलीद करना शुरू कर दें, जैसे वो करते थे हम भी करें। बाप दादा की तकलीद इस्लाम में नहीं है। हाँ, बाप दादा की इज्जत करना, उनकी बात मानना, ये इस्लाम में है। उनकी खिदमत करना, ये इस्लाम में है। अजीब बात है कि लोग बुढ़ापे में माँ बाप की खिदमत तो नहीं करते हैं, उनकी बात नहीं मानते हैं, उनके साथ बुरा सलूक करते हैं, लेकिन वो गलत रस्म रिवाज जो भी करें पूरा पाबंदी से जीते वक्त पे भी और मरने के बाद भी करते रहते हैं। अजीब बात है, जो करना चाहिए वो नहीं करते हैं, जो नहीं करना चाहिए वो करते हैं। लिहाजा दीन के मामलात में मनमानी भी नहीं चलेगी, और बेबुनियाद चीज़ें जिसकी कोई इस्लाम में हैसियत नहीं है उसको दीन समझ के करना, ये भी दीन में नहीं है। तो नमाज के सिलसिले में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, वसल्लु कमा रअयतुमूनी उसल्ली, तुम वैसी नमाज पढ़ो जैसे मुझको पढ़ता देखते हो। अगर नमाज सही हो जाए तो वाकई इंसान के लिए अल्लाह की मदद हासिल करने का एक कवी जरिया मिल जाता है। अल्लाह की मदद नमाज के ज़रिए से होती है। और भी कई वसायल हैं, और भी कई असबाब हैं, जिनमें से एक बहुत बड़ा सबब नमाज है, जिनमें से एक बहुत बड़ा सबब सब्र और नमाज है। अल्लाह ने दोनों को एक साथ बयान किया है। लिहाजा आज के इस दर्स में हम इस बात की कोशिश करेंगे कि इख्तिसार के साथ नमाज कैसी पढ़ना चाहिए, और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहादीस में नमाज के बारे में क्या आया है, रुकू, सज्दा, क़याम, जो भी है ये कैसा करें, तो इसके बारे में हम दलायल देखेंगे। और इसमें बहुत बहसें हैं, फुला मसला, हाथ कहाँ बांधे, ये हदीस, वो हदीस, बहुत सारी बहस है। आज के दर्स में हम ये नहीं करेंगे कि हम दूसरे हजरात की दलील क्या है, उसका उसके मामले में क्या है, वो सही है, ज़ईफ़ है, कैसी है। हम क़तअ नज़र इससे, ऐसा आदमी
जो यूं कहे भाई हमको कैसा पढ़ना है बताओ और उसकी क्या क्या दलील बताओ, कैसा नहीं पढ़ना हमको मत बताओ, ऐसे आदमी के लिए आज के दर्स में हम नमाज की पूरी तफसील तकबीर से लेकर सलाम तक जितना अहादीस में आया है, उसके अलावा बहुत अहादीस है, मैं इख्तिसार के साथ एक एक दो दो दलीलें में जिक्र करूंगा वरना और भी दलाइल बहुत सारे मसाइल में है, तो आज के दर्स में हम इसको देखेंगे इंशाअल्लाह। तो आइए इसको हम एक एक करके नमाज कैसी पढ़ना चाहिए और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहादीस से सहाबा से नमाज कैसे मिलती है हम देखेंगे। सबसे पहले नमाज की नीयत करना चाहिए। वुजू वगैरह मैं छोड़ दे रहा हूं, अब वुजू आपको बताएंगे तो आपको इस्तिंजा भी बताना पड़ेगा, उससे पहले गुस्ल भी बताना पड़ेगा आपको, तो हो गई हमारी नमाज। तो मैं शुरू करूंगा वहां से कि अब नमाज के लिए खड़े हो रहे तो क्या करें, बाकी इंशाल्लाह किसी मुस्तकिल दर्स में हम गुस्ल अलग से और वुजू अलग से इंशाल्लाह तफसील से देखेंगे, लेकिन आज हम नमाज देख लेते हैं। सबसे पहले दिल से नमाज की नीयत करना। बहुत सारे लोग जबान से कहते दो रकत नमाज पढ़ता हूं मैं फर्ज फजर की वास्ते अल्लाह के मुंह मेरा काबा शरीफ की तरफ, इस तरह से करना साबित नहीं है। अल्लाह को इतनी डिटेल देने की जरूरत नहीं, अल्लाह को पहले से मालूम है। ये कह सकता है आदमी मैं फुला इब्ने फुला, मेरी उम्र इतनी, फुला इलाके का रहने वाला, फुला मस्जिद में, फुला इमाम के पीछे, आज तारीख क्या है, हाँ ये तारीख को। तो एक आदमी अल्लाह को आप डिटेल दे रहे हो, वो जो सारी आपके कल क्या होने वाला उसको मालूम है, आप अभी क्या हो रहा है उसको बता रहे। दिल में सिर्फ आदमी अपने अमल के लिए नियत करे, मैं क्या कर रहा हूं तय करे, ताकि अल्लाह का फैसला उसकी नियत के मुताबिक हो। तो नियत अल्लाह को इंफॉर्मेशन देना नहीं है, नियत अपने दिल में कोई चीज तय करना है, क्योंकि जैसा यह तय करेगा वैसा उसको सवाब या अजाब होगा, वैसे उसकी इबादत अदा होगी या नहीं होगी। मसलन एक आदमी है वह अंगूर खरीद रहा है, अब क्यों खरीद रहा है, अगर वो अंगूर खरीद रहा है शराब पीने के लिए, बना के पिएगा शराब अच्छी झुम बराबर झुम शराबी, अगर इसलिए खरीद रहा है तो गुनाह है। लेकिन अंगूर वो इसलिए खरीद रहा है कि मेरे बच्चे घर में बहुत दिन से बोल रहे थे अबू अंगूर लेके आओ, हमको खाने को जी कर रहा, बच्चों को खिलाने के लिए कर रहा, पड़ोसी को देने के लिए कर रहा है, किसी मेहमान को खिलाने के सवाब मिलेगा कि नहीं मिलेगा, उसको सवाब मिलेगा। तो किसी भी अमल का इरादा करना अल्लाह को बताने के लिए नहीं होता है, नीयत अल्लाह को बताने के लिए नहीं है, नीयत अपने लिए तय करने के लिए है कि मैं क्या कर रहा हूं, ताकि अल्लाह उसकी नीयत के मुताबिक उसको अजर दे या सजा दे जो भी हो। तो नीयत जबान से नहीं की जाती है, नीयत दिल से की जाती है कि आदमी अपने दिल में इरादा करे मैं क्या कर रहा हूं, और उसमें यह बताने की जरूरत नहीं है मुंह मेरा काबा शरीफ की तरफ, तो और कहां करते हैं वो फिर, तो यानी ये बताने की जरूरत नहीं है, या खड़े होकर बैठकर और यूं फुला कपड़े पहनकर, तो बताने की जरूरत नहीं है आपको कितने बजे कितनी यानी कौन से दिन तारीख वगैरह कोई बताने की जरूरत नहीं। आदमी नियत करे मैं फजर की दो रकात पढ़ रहा हूं, तो कौन सी फर्ज पढ़ रहा हूं या सुन्नत पढ़ रहा हूं, तो इतना इरादा दिल में आदमी करे। जबान से बोलना किसी भी इमाम से साबित नहीं है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं इन्नमल अमालु बिन्नियात व इन्नमा लिकुल्लि इम्रिइन मा नवा, आमाल का दार मदार नीयतों पर है और हर एक के हिस्से में वही आएगा जिसकी उसने नीयत की थी। तो मालूम हुआ कि अमल का मदार नीयत पर होता है, जो नीयत आदमी करे उसको उसका सवाब मिलेगा। मसलन मस्जिद में आके दो रकत तो उसने पढ़ी सुबह सवेरे फजर में, अब इसने कौन सी नमाज पढ़ी, दो रकत सुन्नत भी तो है और दो रकत फर्ज भी है, तो पढ़ क्या रहा है, तो उसने तय करना है कि मैं सुन्नत पढ़ रहा हूं या मैं फर्ज पढ़ रहा हूं। तो इससे मालूम होता है कि आमाल का मदार अमल क्या है, कबूल होगा नहीं होगा, कौन सा अमल अदा हुआ, तो इस ये कैसे तय होता है उसकी नीयत से। तो इस हदीस से मालूम होता है कि किसी भी अमल का मदार उसकी नीयत पर होता है। हम नमाज के लिए जब खड़े हों तो हम दिल में इरादा कर लें कि हम कौन सी नमाज पढ़ रहे हैं। जबान से बोलना अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और सहाबा से और चारों इमामों से भी साबित नहीं है, इसको याद रखें, दिल से इरादा होता है। दो, नमाज के लिए क़िबला रुख होना जरूरी है, इसके बगैर नमाज नहीं होगी। फर्ज नमाज के लिए क़िबला रुख होना जरूरी है। हाँ, अगर आदमी सवारी पर हो तो नफल नमाज के लिए वो सवारी पर, जहां सवारी पर है ऊंट उसका जहां भी रुख करे उसकी नफल नमाज अदा हो जाएगी।
لیکن فرض نماز کے لیے، میں تفصیلی مسائل میں نہیں جاؤں گا، فرض نماز کے لیے قبلے کی طرف رخ کرنا ضروری ہے. ہمارا قبلہ کیا ہے؟ مسجد حرام، مسجد حرام کی طرف رخ کرنا ضروری ہے. فولی وجہک شطر المسجد الحرام، اللہ نے کہا تو اے نبی اپنا چہرہ مسجد حرام کی طرف کر لیجئے نماز میں. مسجد حرام کہاں ہے؟ مدینہ میں ہے نا، کہاں ہے؟ مکہ میں ہے. اور مسجد حرام میں اگر کوئی آدمی ہے تو اس کا رخ کہاں ہونا چاہیے؟ کعبہ کی طرف. تو اصل قبلہ کیا ہے؟ اللہ کا گھر کعبہ، وہ گھر جو چار یعنی دیواریں ہیں اور ایک کمرے کی طرح ہے، تو اس کو کعبہ کہتے ہیں. کعب کیوب کو کہتے ہیں، کیوب، تو اس کو کعبہ کہتے ہیں. تو کعبہ کی طرف ہم کو رخ کر کے نماز پڑھنا چاہیے، چاہے دنیا کے کسی بھی ملک میں ہوں، کسی بھی ملک میں ہوں. براء ابن عازب رضی اللہ عنہ کہتے ہیں صلینا مع رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نحو بیت المقدس، ہم نے نماز پڑھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ نحو بیت المقدس. بیت المقدس یہ کہاں ہے؟ یہ مسجد اقصی جس کو کہتے ہیں بیت المقدس، وہاں رک کر کے ہم نے نماز پڑھی. ستت عشر شہرن او سبعت عشر شہرن، سولہ یا ہم نے سترہ مہینے تک، ستت عشر او سبعت عشر شہرن، سولہ یا سترہ مہینے تک ہم نے وہاں رک کر کے نماز پڑھی. ثم صرفنا نحو الکعبہ، پھر ہمیں پھیر دیا گیا کعبہ کی طرف. یعنی پہلے نماز مسلمان کہاں پڑھتے تھے؟ مسجد اقصی کی طرف. پھر کہاں پڑھنے لگے؟ کس کے حکم سے؟ اللہ کے حکم سے، مسجد حرام کی طرف. یعنی اس میں کیا لفظ آیا؟ نحو الکعبہ، کعبہ کی طرف ہم کو پھیر دیا گیا. اس حدیث کو امام البخاری اور مسلم دونوں نے روایت کیا ہے. اس سے معلوم ہوا کہ بعد میں جو حکم اللہ کی طرف سے آیا وہ کہاں رخ کرنے کا تھا؟ کعبہ کی طرف. تو جو بھی آدمی دنیا میں جہاں بھی نماز پڑھے اس کو کعبہ کی طرف رخ نماز میں کرنا چاہیے. اگر نہیں کرتا ہے نماز نہیں ہوگی. اگر نماز میں کہیں غلطی سے اور رخ تھا اور نماز ہی میں معلوم ہو جائے کہ یہ کعبہ ادھر نہیں ہے، مسجد حرام ادھر نہیں ہے، ہمارے لیے کہاں ہوتا ہے؟ پچھم میں یا جس کو ویسٹ کہتے ہیں وہاں پر کعبہ ہوتا ہے. تو ہم کو اس طرف نماز ہی میں رخ کرنا چاہیے، نماز باقی رہے گی، نماز ختم نہیں ہوگی. تو نماز ہی میں ہم کو چینج کر لینا چاہیے، لیکن پھر بھی جان بوجھ کے اگر دوسری رخ پڑتا ہے نماز نہیں ہوگی. تو یہ پہلی بات معلوم ہوئی نیت کے بعد کہ ہم کو مسجد حرام کی طرف، کعبہ کی طرف رخ کر کے نماز پڑھنا چاہیے. اس درس میں ہم دیکھتے جائیں گے کہ بہت سارے لوگ کہتے ہیں کہ حدیث میں سب ہے کیا؟ اب دیکھیے حدیث میں کتنا کچھ ہے، آج کے درس میں ہم کو دیکھنے ملے گا نماز کے بارے میں. نماز میں قیام کرنا لازم ہے، کھڑے ہو کر نماز پڑھنا چاہیے. لیکن اللہ کا احسان ہے کہ اگر کوئی آدمی کھڑے ہو کر نماز نہیں پڑھ سکتا ہے وہ بیٹھ کر نماز پڑھے گا. بیٹھ کر نماز نہیں پڑھ سکتا ہے، کروٹ پر وہ نماز پڑھ سکتا ہے، لیکن نماز چھوڑنا نہیں چاہیے بیمار ہونے کی وجہ سے، کسی مجبوری کی وجہ سے. بیٹھ کے بھی آدمی نماز پڑھ سکتا ہے. دین اسلام اتنا آسان ہے، جس حال میں تو ہے جتنا ہو سکتا ہے اتنا کر، اللہ تعالیٰ ظلم نہیں کرتا ہے، اسلام اتنا آسان ہے. دیکھیے اللہ تعالیٰ فرماتا ہے حافظوا علی الصلوات والصلاة الوسطی وقوموا للہ قانتین، حفاظت کرو، محافظت کرو نمازوں کی، خاص طور سے بیچ کی نماز کی. بیچ کی نماز کون سی ہے؟ عصر کی نماز، فجر، ظہر، عصر، مغرب، عشاء. تو بیچ میں کون سی پڑتی ہے؟ عصر کی نماز. تو درمیانی نماز کی خصوصاً، یعنی عصر کی نماز کی. وَقُومُ لِلَّهِ قَانِتِينَ، اور فرما بردار بنے اللہ کے آگے کھڑے رہو، اللہ کے لیے فرما بردار بن کے کھڑے رہو، یعنی ادب سے کھڑے رہو. قانت کے معنی ہوتے ہیں فرما بردار کے. بعض لوگ ایک دم سینہ تان کے اللہ کے سامنے پاؤں پھیلا کے ٹھہرتے ہیں جیسے کشتی کے لیے کھڑے ہوئے ہیں، یا ایسی اچھی بات نہیں ہے. ایک آدمی اللہ کے سامنے کھڑے ایسے جیسے ایک بھاگا ہوا مجرم اپنے مالک کے سامنے ٹھہرتا ہے جس کو پکڑ کے واپس لایا گیا، کتنا ادب سے ٹھہرے گا، شرم سے سر جھکا ہوا اس کا ایک دم. یہ نہیں کہ آدمی سینہ تان کے ایک دم پورا کسی پہلوان کی طرح کھڑا ہوا نماز میں، اور خام کا پاؤں پھیلانا. آپ بتائیے یہ کہاں سے ثابت ہے؟ سمجھ میں نہیں آتا ہے یہ کیوں ایسا ٹھہرا ہے، کیا تکلیف اس کو ہے؟ اکیلا اگر نماز پڑھ رہا ہے تو پاؤں پھیلانے کی کوئی دلیل ہے اس کے پاس؟ نہیں ہے، نہ مسجد میں پھیلانے کی، نہ گھر پہ پھیلانے کی، کہاں ہے دلیل اس کی؟ کوئی دلیل نہیں ہے. تو پاؤں آدمی کتنے پھیلائے؟ جتنا کھڑا ہوتا ہے تو پھیلاتا ہے،
अभी कहीं भी आदमी खड़ा हुआ, ऑफिस में जाके खड़ा हुआ या बस स्टॉप पे कहीं खड़ा हुआ, कैसा खड़ा होता, पांव फैला के? तो यहाँ क्यों फैलाया भाई तू? वहाँ नॉर्मल खड़ा होता है, यहाँ एबनॉर्मल क्यों खड़ा हो रहा है? कोई तकलीफ है, कोई प्रॉब्लम है, कोई मेडिकल डिफिकल्टी है तेरे लिए, कोई क्या है? तो खामखा यानी जमीन पे पांव फैलाना इसके कोई माना नहीं है, ये लगव अमल है, ये लगव है। हाँ, जमात में अगर नमाज पढ़ रहा है तो कदम जोड़ने के एतबार से अगर फैलाता है तो इसकी वजह है, लेकिन क्या अकेला पढ़ रहा है तो क्या फरिश्तों से कदम मिला रहा है, क्या कर रहा है? तो ये याद रखिए। और बहुत सारे लोग इसकी वजह से हमारे मनहज से दूर होते हैं, इनकी नमाज ये पैर फैला के खड़े होते हैं एकदम सीना तान के, क्या है ये? यानी इसकी कोई दलील नहीं, इसको समझिए इसके, हमारी बाज अमल की वजह से लोग दीन से दूर हो जाते हैं और वो अमल सही भी नहीं होता है, अमल ही गलत है। इमरान इब्न हुसैन रदी अल्लाह तआला कहते हैं कानत भी बवासीर, मुझको बवासीर की बीमारी थी। फसअलतु नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अन सलाह, तो मैंने अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से नमाज के बारे में पूछा। फ़काल सल्ल क़ाइमन, आपने फरमाया खड़े होकर नमाज पढ़। फ़इन लम तस्ततिअ फ़क़ाइदन, अगर खड़े होकर नमाज नहीं पढ़ सके तो फिर बैठ के पढ़। फ़इन लम तस्ततिअ फ़अला जंब, और अगर बैठ कर भी तो नमाज नहीं पढ़ सकता है तो फिर लेट कर ही सही, लेट कर नमाज पढ़। इसको इमाम अल बुखारी ने रिवायत किया है। इससे मालूम हुआ कि असल नमाज पढ़ना कैसा है, खड़े होकर। ये नहीं कर सके तो फिर उसने बैठना है। बहुत सारे लोग उम्र ज्यादा हो जाती है और खड़े होकर नमाज पढ़ सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है, वो समझने लगते हैं कि अब अपनी उम्र हो गई है, बैठ के पढ़ सकते हैं हम लोग। तो बैठ के नहीं पढ़ना चाहिए जब तक के वो आदमी मजबूर ना हो जाए, कि वो इतनी ताकत नहीं कि खड़े होकर पढ़े, या किसी का एक्सीडेंट हो गया है, पीठ झुकती नहीं है, या किसी का पाँव है उसमें बहुत दर्द है, कोई बीमारी उसको है, वो खड़े होकर नहीं पढ़ सकता है या झुक नहीं सकता है या कुछ नहीं कर सकता है। ऐसा आदमी है जिसको खड़े होने में प्रॉब्लम है वो बैठ के पढ़ सकता है, और जो बैठ कर भी ना पढ़ पाए वो आदमी अगर लेट के नमाज पढ़ता है तो भी उसकी नमाज होती है। छोटी छोटी वजह से नमाज छोड़ देना ये जायज़ नहीं है। तो इस हदीस से मालूम हुआ कि असल हुक्म कौन सा है, खड़े होकर पढ़ने का। अगर मिसाल के तौर पर एक आदमी खड़े होकर नमाज पढ़ रहा है और उसको जैसे चक्कर आने जैसा लग रहा है, वो नमाज ही में बैठ सकता है, उसकी नमाज टूटेगी नहीं, क्योंकि जो कर सकता था अब नहीं कर पा रहा है तो उस पर चला जाएगा जो उसको दूसरा हुक्म है। अगर ऐसा नहीं कर सकता तो ऐसा कर। अगर बैठ के नमाज पढ़ रहा है, थोड़ा तकलीफ हो रही थी, अब अच्छा लगा उसको नमाज में, तो अब वो बैठे बैठे क्या हो जाएगा, खड़ा हो जाएगा। तो जिस हालत में वो नमाज पढ़ सकता है उस हालत में उसने नमाज पढ़ना है, नमाज तोड़े नहीं वो। इसी तरह से नमाज में निगाह कहाँ रखी जाए, बहुत सारे लोग आंख बंद करके नमाज पढ़ते हैं। आंख बंद करके नमाज पढ़ना किताब सुन्नत में इसका कोई सबूत नहीं है, आंख बंद करके नमाज पढ़ना सही नहीं है। आयशा रदी अल्लाह तआला फरमाती हैं दखल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल-काबा, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम काबा में अंदर गए। मा खलफ बसरहु मौदिअ सुजूदिहि हत्ता खरज मिन्हा, तो आपने अंदर जाके नमाज पढ़ी और वहां आपकी निगाह सजदे की जगह से हटी नहीं, उससे आगे नहीं गई, यहां तक कि आप बाहर आ गए। यानी आपने जब नमाज पढ़ी तो नमाज में आपने अपनी निगाह कहां रखी, सजदे की जगह पर। बाद लोग मस्जिद में पूरी तरफ देखते हैं और उनकी आंखें बिल्कुल जो है कार के वाइपर की तरह चलती रहती है, राइट लेफ्ट, क्या है ये? आप नमाज में कहाँ, आपकी निगाह नीचे रहना चाहिए। आप नमाज में पूरा क्या क्या है, पंखे कितने हैं, ट्यूबलाइट कितनी है, सही बात नहीं, अच्छी बात नहीं। आप थोड़ी देर तो कंट्रोल करो अपने आप को, मालूम है आपकी निगाहें आपके कंट्रोल में नहीं है बचपन से, थोड़ी देर के लिए देखो, थोड़ी देर 5-10 मिनट है, क्या जा रहा है आपका, इतना क्यों आप बेकंट्रोल हो रहे हैं? तो आप नमाज में निगाह कहाँ रखना चाहिए, सजदे की जगह पे। हाँ, अत्तहियात में कहाँ रखेंगे, उंगली पर। अत्तहियात में शहाद, इसको सब्बाबा कहते हैं, इस पर आपकी इशारे पर आपकी उंगली रहेगी। तो ये रिवायत इब्ने खुज़ैमा ने रिवायत की है इसको, और बेहकी में और हाकिम में रिवायत मौजूद है, और शेख अल-अल्बानी ने इरवाउल गलील में इसको सही कहा है। आप देखिए, आंख बंद करने में नुकसान ये है कि अगर कोई आपके सामने से जाने लगे आप उसको रोक नहीं सकते, इसलिए कि आपको मालूम नहीं है। हालांकि हदीस में क्या कहा गया है, अगर आपके सामने से कोई जाने लगे आप उसको क्या करें, रोकें। तो आंख बंद करके नमाज पढ़ना
ये ध्यान यानी नमाज में लगने के लिए कोई दलील इसकी नहीं है, ऐसा नहीं करना चाहिए। इसी तरह से नमाज में, नमाज की शुरुआत होती है तकबीर से, और नमाज में कई मकामात पर तकबीरात हैं, तो इसका क्या, इसकी क्या हैसियत है, इसके कौन से मकामात हैं। अबू हुमैद अस्साइदी रदी अल्लाह तआला फरमाते हैं, कान रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इदा काम इला सलाती इस्तकबल अल क़िबला। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब नमाज के लिए खड़े होते तो आप क़िबला रुख होते, क़िबले को फेस करते, यह क़िबला है। वरफ़ा यदैही, और दोनों हाथ उठाते, वक़ाल अल्लाहु अकबर, दोनों हाथ उठा के आप क्या कहते, अल्लाहु अकबर। तो मालूम हुआ कि नमाज में शुरुआत कैसे होती है, आदमी क़िबला रुख हो, दोनों हाथ उठाए और क्या कहे, अल्लाहु अकबर। इसको इब्ने माजा ने रिवायत किया है। देखिए हदीस में एक एक बात नमाज के बारे में आई है, ये इब्ने माजा की रिवायत और सही रिवायत है। कहाँ कहाँ तकबीर है, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक हदीस में फरमाया, इन्नहु ला ततिम्मु सलातुन लि अहदिन मिनन नास हत्ता यतवद्दा, तुम में से किसी भी आदमी की नमाज उस वक्त तक के पूरी नहीं होती है जब तक कि वो अच्छी तरह से वजू न कर ले। फयदअ यानी मवादिअहु ثم يكبر, वो वजू के पानी को अपने जिस्म के उन तमाम हिस्सों तक पहुंचाए जहां तक उसने पहुंचाना चाहिए, यानी अच्छी तरह से वजू करे। फिर उसके बाद ثم يكبر, फिर तकबीर कहे, तकबीर क्या है, अल्लाह अकबर। व يحمد الله جل وعز ويثني عليه, अल्लाह ताला की हमद करे और सना करे, सना करे अल्लाह की, अल्लाह की तारीफ करे, जैसे आगे आएगा। وَيَقْرَأُ بِمَا تَيَسَّرَ مِنَ الْقُرْآنِ, और जितना उसके लिए कुरान पढ़ना मुयस्सर है पढ़े। ثُمَّ يَقُولُ اللَّهُ أَكْبَرُ, कुरान पढ़ने के बाद क्या करें, अल्लाह अकबर कहे। ثُمَّ يَرْكَعُ, फिर उसके बाद रुकू करें। حَتَّى تَطْمَئِنَّ مَفَاصِلُهُ, यहाँ तक कि उसके जोड़ सब सुकून से रुकू में हो जाएं, गड़बड़ नहीं बल्कि रुकू में जाए, और रुकू में कैसा हो, सुकून से उसके जोड़ सब जॉइंट्स को सुकून मिले। ثم يقول سمع الله لمن حمده, फिर سمع الله لمن حمده कहे। حتى يستوي قائما, यहां तक के सीधा ठीक से खड़ा हो जाए। फिर ثم يقول الله اكبر, फिर अल्लाह अकबर कहे। ثم يسجد, फिर अल्लाह अकबर व सजदा करे। حتى تطمئن مفاصله, यहां तक के सजदे में भी उसके तमाम जोड़ सुकून राहत पाए। ثم يقول الله اكبر ويرفع راسه حتى يستوي قاعدا, फिर अल्लाह अकबर कह के बैठ जाए और ठीक से बैठ जाए। ثم يقول الله اكبر, फिर अल्लाह अकबर कह के। ثم يسجد, फिर सजदे में चला जाए। حتى تطمئن مفاصله, यहां तक के सजदे में उसके सारे बदन के जोड़ सुकून से बाकी रहें। ثم يرفع راسه, फिर उसके बाद दूसरे सजदे से सर उठाए। فيكبر, और अल्लाह अकबर कहे। फ़ैदा फ़ाल ذَلِكَ فَقَدْ تَمَّتْ صَلَاتُهُ, जब आदमी ने ऐसा कर लिया उसकी नमाज पूरी हो गई। बाद लोगों ने इसे दलील ली, इसमें रफ़ुल यदैन नहीं है, हम कहें अत्तहियात भी नहीं है। यहाँ पर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूरी तफसील एक हदीस में नहीं बताई नमाज की, यहाँ उस आदमी को जिसने जल्दी जल्दी रुकू सजदे किए थे आपने बताया ऐसा करना चाहिए, इसलिए जब आपने दूसरा सजदा बता दिया आपने नमाज के बारे में, ऐसा करेगा तो नमाज होगी, क्योंकि उसकी गलती किस चीज में थी, आम तौर से रुकू सजदे में जल्दी करने में थी, तो आपने यहां उसको ऐसा ऐसा बता दिया। मालूम हुआ कि नमाज में शुरू में अल्लाह अकबर है, और इसी तरह से रुकू के लिए अल्लाह अकबर है, सजदों में जाना उठना इसके लिए क्या है, अल्लाह अकबर है। तो ये नमाज में मुख्तलिफ मकामात पर अल्लाह अकबर कहने की दलील हमको मिलती है। और समी अल्लाह लिमन हमीदा कहना कब है, रुकू से उठकर, यह हदीस में साबित है। ये अबू दाऊद नसई इब्ने माजा और हाकिम में रिवायत मौजूद है, और सेल जाम सगीर में शेख अलबानी ने इसको सही कहा, यह मोतबर भरोसे के लायक हदीस है, सही हदीस है। ये बात लोग कहेंगे तो हमको सबको मालूम है, हम ऐसे ही करते हैं बचपन से, ये बात हमको मालूम होना चाहिए कि देखिए ये सब चीजें अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस में मिलती हैं, हम क्यों करते हैं ऐसा। कोई आदमी कोई गैर मुस्लिम मुसलमान से पूछा आप ऐसा क्यों करते, बोले ऐसे ही करते हम लोग। अरे क्यों करते, अब ऐसे ही करते तो क्या करते, खाना क्यों खाते, भूख लगती तो खाते,
जॉब को क्यों जाते हैं? भाई कमाना है हमको, पैसा आना चाहिए, करते हैं। और आप ऐसी नमाज क्यों पढ़ते हैं? भाई पढ़ते हैं। तो आपके पास दीन के मामलात में भी तो कोई बुनियाद होना चाहिए, आप बोल सके हाँ हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ऐसा करते थे। तो सारी चीज़ों का इल्म हमको है लेकिन हमको दीन के बारे में मालूमात नहीं है। यही वजह है कि कोई आदमी कुछ भी हमको बोल दे, हम उसको लेके सालों तक अमल करते रहते, बाद में जाके मालूम पड़ता है कि ये गलत था। इसलिए इल्म को दलीलों से लेना चाहिए। आज के दर्स में हम यही सीख रहे हैं कि जो चीज़ ऑलरेडी हम करते हैं वो क्यों करते हैं मालूम पड़े अपने को, और जो नहीं करते या गलत करते मालूम पड़े क्यों गलत है और क्यों नहीं करना चाहिए। तो आज की हमारी गुफ्तगू का मकसद ये, या वरना कोई आदमी बोलेगा देखो ये बता रहे रुकू में अल्लाह अकबर बोलना चाहिए, तो ये तो पहले से बोल रहे हैं, क्या नया बताया हमको? नया ये बता रहे हैं कि क्यों बोलते हैं अल्लाह अकबर, तुमको मालूम है, इसलिए बोला जाता है कि हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी ऐसा करते थे, और उस हदीस में है, उस किताब में है, इसको समझिए। तो मालूम हुआ कि इन मकामात पर हमको तकबीर कहना चाहिए। नमाज में रफ़ुल यदैन भी है, बहुत सारे लोगों को रफ़ुल यदैन बोलना भी नहीं आता है। अरबी ज़बान में जब आप कहेंगे रफ़ुल यदैन व रफ़अना लक ज़िक्र, रफ़अ उठाना, यद हाथ, यदान दोनों हाथ, रफ़ुल यदैन दोनों हाथों का उठाना, तो दोनों हाथ उठाना नमाज में, इसको क्या बोलते हैं? रफ़ुल यदैन। तो ये कहाँ कहाँ है, क्या दलील है इसकी, आइए देखते हैं। नाफ़ है, ताबई है, नाफ़ है उनका नाम है, कहते हैं अन्ना इब्न उमर कान इदा दखल फी सलाती कब्बर व रफ़ा यदैह। जब अब्दुल्लाह इब्न उमर, हज़रत उमर के बेटे, सहाबी, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबी, जब नमाज में दाखिल होते तो कब्बर व रफ़ा यदैह, तकबीर कहते और दोनों हाथ उठाते, तकबीर कहते, अल्लाह अकबर कहते और दोनों हाथ उठाते। व इदा रका रफ़ा यदैह, जब रुकू करते तब भी दोनों हाथ उठाते। मालूम हुआ पहली बार भी उठाते थे और जब रुकू के लिए जाते थे सहाबी फिर दोनों हाथ उठाते थे। वा इदा काला समी अल्लाहु लिमन हमीदा रफ़ा यदैह, जब रुकू से उठते समी अल्लाहु लिमन हमीदा कहते तब भी दोनों हाथ उठाते थे। वा इदा काम मिन रकअतैन रफ़ा यदैह, जब दो रकतों से यानी अत्तहियात से उठते तब भी क्या करते? रफ़ुल यदैन करते। वरफ़ ذلك ابن عمر الى نبي الله صلى الله عليه وسلم, इबन उमर ने ये अमल जो खुद करते थे बताया कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये अमल है। तो इससे क्या मालूम हुआ कि नमाज में रफ़ुल यदैन करना पहली तकबीर पे है, रुकू के वक्त है, रुकू से उठ के है और अत्तहियात से उठ के है। तो इन मकामात पर दोनों हाथ उठाने चाहिए, क्योंकि अब्दुल्लाह इब्ने उमर ऐसा करते थे और उन्होंने बताया कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ऐसा करते थे। किन किताबों में? ये सही बुखारी में ये हदीस मौजूद है। बुखारी हदीस की सबसे मोतबर किताब है। कुरान के बाद अगर कोई भरोसे की किताब है तो कौन सी है? सही बुखारी। वो उस किताब में ये हदीस मौजूद है। और आगे आइए, रफ़ुल यदैन कहाँ तक करना चाहिए, हाथ कहाँ तक उठाना चाहिए, ऐसा कैसा उठाना चाहिए? दो चीज़ें इसमें आई हैं, एक तो आप कानों तक उठा सकते हैं और एक आप कंधों तक उठा सकते हैं, दोनों भी सुन्नत से साबित हैं। आइए देखते हैं कान तक उठाना कैसा है। मालिक इब्न हुवैरिस कहते हैं अन्न रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कान इदा कब्बरा रफ़ा यदैह, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब तकबीर कहते दोनों हाथ उठाते, हत्ता युहादिया बिहिमा उदुनैहि, यहाँ तक के दोनों कानों तक अपने हाथ करते थे, कानों तक भी। व इदा रका रफ़ा यदैहि हत्ता युहादिया बिहिमा उदुनैहि, जब रुकू करते तब भी अपने दोनों हाथ उठाते कानों तक। व इदा रफ़ा रअसहु मिन अर्रुकू, जब अपना सर रुकू से उठाते फ़क़ाला समी अल्लाहु लिमन हमीदा, और यूँ कहते समी अल्लाहु लिमन हमीदा फ़अला मिस्ला ज़ालिक, ऐसे ही करते थे, यानी जैसे पहले किया दोनों कानों तक हाथ उठाते थे। तो दोनों हाथों का उठाना अब्दुल्लाह इब्न उमर से भी साबित है और मालिक इब्न हुवैरिस इनसे भी साबित है। ये भी कौन है? अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबी, आपके साथी। यह हदीस कहाँ है? ये सही मुस्लिम में है। बुखारी के बाद अगर कोई मोतबर किताब है तो कौन सी है? सही मुस्लिम। कंधों तक भी हाथ उठाए जा सकते हैं,
عبداللہ ابن عمر رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں رأیت النبی صلی اللہ علیہ وسلم افتتح التکبیر فی الصلاۃ، میں نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا آپ نے نماز میں تکبیر شروع کی، یعنی تکبیر سے، افتتح التکبیر فی الصلاۃ، نماز شروع کی تکبیر سے، فرفع یدیہ حین یکبر، دونوں ہاتھ اٹھائے جب آپ نے تکبیر کہی، حتی یجعلہما حذو منکبیہ، یہاں تک کہ آپ نے دونوں ہاتھ کہاں اٹھائے، کندھوں تک، منکبیہ کندھوں تک اٹھائے، وَإِذَا كَبَّرَ لِلرُّكُوعِ فَعَلَ مِثْلَهُ، جب آپ نے رکوع کے لیے تکبیر کہی ایسا ہی کیا، وَإِذَا قَالَ سَمِعَ اللَّهُ لِمَنْ حَمِدَهُ فَعَلَ مِثْلَهُ، جب آپ نے سَمِعَ اللَّهُ لِمَنْ حَمِدَهُ کہا تب بھی آپ نے ایسا ہی کیا، وَقَالَ قَالَ رَبَّنَا وَلَكَ الْحَمْدُ، اور آپ نے کہا رَبَّنَا وَلَكَ الْحَمْدُ، سَمِعَ اللَّهُ لِمَنْ حَمِدَهُ کے بعد نے کیا کہا، رَبَّنَا وَلَكَ الْحَمْدُ، وَلَا يَفْعَلُ ذَلِكَ حِينَ يَسْجُدُ، اور آپ سجدوں میں ایسا جب سجدہ آپ نے کیا تو ایسا نہیں کیا، یعنی رفع الیدین سجدے میں نہیں کیا، وَلَا حِينَ يَرْفَعُ رَأْسَهُ مِنَ السُّجُودِ، اور نہ سجدے سے سر اٹھاتے وقت میں آپ نے ایسا رفع الیدین کیا، یہ بخاری اور مسلم کی حدیث ہے۔ اسے معلوم ہوا کہ سجدوں میں رفع الیدین کرنا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا معمول نہیں تھا، اگر ہوتا تو یہ صحابی دیکھ لیتے، انکار کرنا نہیں کرنے کی دلیل ہے، ہاں نہیں بتانا نہیں کرنے کی دلیل ہے، ضروری نہیں کوئی چیز چھوڑ بھی دیتا ہے، جیسا پچھلی روایت میں ہم نے دیکھا تحیات نہیں بتایا تو کیا نماز بغیر تحیات کی ہو جاتی ہے، نہیں، انہوں نے چھوڑ دیا، اس کو مین چیز بتائی باقی چھوڑ دیا، لیکن یہاں پر کیا کر رہے ہیں، انکار کر رہے ہیں۔ تو معلوم ہوا کہ دونوں سجدوں کے بیچ میں انہوں نے دیکھا کہ آپ نے رفع الیدین نہیں کیا، بعض صحابہ سے آیا ہے کہ انہوں نے دیکھا آپ نے سجدوں کے بیچ میں بھی کیا رفع الیدین کیا، اسی لیے شیخ الالبانی نے کہا کہ کبھی کبھی کر لینا چاہیے، اس لیے کہ عام معمول تو نہیں تھا لیکن کبھی کیا کرتے تھے، اس لیے جس نے نہیں دیکھا اس نے کہا نہیں کرتے تھے، اور جس نے دیکھا اس نے کیا کہا کہ میں نے دیکھا۔ تو معلوم ہے کہ نہیں کرنا بھی ثابت اور کرنا بھی ثابت، تو کبھی کر لے سجدوں کے بیچ میں کوئی حرج نہیں ہے، ثواب اس کو ملے گا۔ یہ حدیث بخاری اور مسلم کی تھی جو میں نے ذکر کی ہے۔ نماز میں قیام کی حالت میں ہاتھ کہاں باندھے، بعض لوگ کہتے ہیں کہ ناف کے نیچے، بعض کا کہنا ہے کہ ہاتھ چھوڑ دے، بعض کہتے ہیں ناف کے اوپر، اور ہمارا کہنا ہے کہ سینے پر۔ کیا دلیل ہے، باقی بحث میں نہیں کروں گا دوسرے مسائل کی، لیکن جو سینے پر باندھنے کی دلیل ہے وہ کیا ہم دیکھیں گے۔ پہلی بات اس سے پہلے کہ یہ کہ نماز میں سیدھا ہاتھ الٹے ہاتھ پر، یعنی دایاں ہاتھ بائیں ہاتھ پر رکھنا چاہیے، اس کی کیا دلیل ہے؟ سہل ابن سعد رضی اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کان الناس یؤمرون، لوگوں کو حکم دیا جاتا تھا ان یضع الرجل الید الیمنى علی ذراعیہ الیسرى فی الصلاۃ، کہ آدمی اپنا سیدھا ہاتھ اپنے الٹے بائیں ہاتھ پر ذراع پر رکھے۔ ذراع کس کو کہتے ہیں، یہ پورا کوہنی تک کے لیے پورا کا پورا کیا ہوتا ہے، ذراع اس کو کہتے ہیں۔ تو اس میں آپ جہاں چاہیں رکھیں، آپ کی نماز میں کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ بعض لوگ کہتے ہیں یہ دو انگلی دکھائی دے رہی ہے آپ کو، یہ دو اور یہ تین انگلی، دو انگلی سے ایسا پکڑنا، تین انگلی ایسا رکھنا، کہاں ہے ایسا، کہیں بھی ایسا نہیں ہے۔ آپ کسی سے بھی پوچھیں، کسی دلیل میں ایسا نہیں ہے کہ دو انگلی اس طرح سے اس کو پکڑا جائے اور تین انگلیاں ایسی رکھی جائیں، اس کی کوئی دلیل نہیں ہے۔ انہوں نے کیسا کیا ہے، کہا کہ بعض روایتوں میں پکڑنے کی دلیل ہے اور بعض میں ہاتھ رکھنے کی دلیل ہے، تو رکھنا ایسا ہوا، پکڑنا ایسا ہوا۔ آپ کو اگر کوئی کہے ذرا میرا موبائل پکڑو تو آپ کیا ایسا پکڑیں گے، یعنی آپ بتائیے یہ کون سا طریقہ ہے، اس کی کوئی دلیل نہیں۔ اس طرح دونوں کو اس طرح جمع کرنا، اس کی کوئی دلیل نہیں۔ اگر عمل ہوتا تو صحابی بتاتے، آپ نے اپنی تین انگلیاں ایک انگلی کا بتا رہے ہیں، اتحیات میں آگے آئے گا وائل ابن حجر کی روایت سے کہ آپ نے اپنی انگلیاں بند کی، پھر اس سے دو انگلیوں کا حلقہ بنایا، پھر ایک انگلی اس طرح سے آپ نے، اس طرح سے آپ تین، ایک ہاتھ میں پانچ انگلیوں کی تین حالتیں بتائی جا رہی ہیں، یہ دو بند، یہ اس طرح سے اور یہ ایسا۔ آپ بتائیے یہ تین الگ الگ عمل انگلیوں کے بتائے جا رہے، تو دو نہیں ملیں گے ہم کو، تو کسی نے بھی نہیں بتایا، اس کا مطلب کیا ہے، یہ عمل ہے یا نہیں ہے، نہیں ہے، اس طرح سے کسی نے بتایا نہیں ہے۔ لہٰذا ہم کہتے ہیں کہ جس حدیث میں رکھنے کا ذکر ہے رکھ لیا تو بھی چلے گا، اور کسی میں پکڑنے کا ذکر ہے تو پکڑ لے تو بھی چلے گا، یہ آسان طریقہ ہے اس کا کہ دونوں پر عمل ہوگا۔ کیا
कि कभी आदमी हाथ बांध रहा है तो इस तरह से पकड़ रहा है, कभी रख रहा है, तो दोनों सही है, क्योंकि सहाबी ने रखा और पकड़ा ऐसा बताया। दोनों जमा कर रहे हैं तो कैसा कर रहे हैं आप जमा, इसको दोनों जमा नहीं होता इस तरह से। बहरहाल तो ये कहते हैं कि अपनी बाएं ज़िरा पर नमाज में रखते थे हाथ इस तरह से। तो ये बुखारी की हदीस है, इमाम अल बुखारी ने किताबुल अदान में इसको जिक्र किया है। इससे मालूम होता है कि दाएं हाथ बाएं पर रखना चाहिए, उल्टा नहीं, ऐसा रखना चाहिए। सीने पर हाथ बांधने की दलील क्या है? वाइल इब्न हुजर रज़ी अल्लाह तआला फरमाते हैं, सल्लैतु मा रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम व वदअ यदहु अल-युम्ना अला यदिहि अल-युस्रा अला सदरिही, कि मैंने अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ नमाज पढ़ी तो आपने अपना दाया हाथ अपने बाएं हाथ पर सीने पर रखा, सीने पर अपना हाथ नमाज में रखा। इसको इब्ने खुज़ैमा ने अपनी सही में रिवायत किया है, सही इब्ने खुज़ैमा में यह हदीस मौजूद है, और ये रिवायत दूसरी रिवायतों के साथ मिलकर हसन या सही के मरतबे को पहुँचती है। अब इसकी लंबी बहस की या इसी वैसी रिवायत है, ज़ईफ़ है सही है क्या है, इसको मुस्तकिलन मैं एक दर्स में बयान कर चुका हूँ, नमाज के 10 मसाइल। कोई चाहे तो उसको islamiclectures.net पे देख सकता है, वहाँ से डाउनलोड कर सकता है। और इसका मुस्तकिल मैं इंशाल्लाह सिर्फ एक दिन भर का कोर्स इसको करेंगे, नमाज में हाथ कहाँ बांधना चाहिए इस पे ही एक दिन भर का इंशाल्लाह हम करेंगे, ताकि बहुत सारे लोगों के जो बहुत बचे हुए शुबहात हैं उसको भी हम लोग दूर करें, ऐसा एक एक मसले पर हम लोग करेंगे इंशाल्लाह। तो ये हमको मालूम हुआ। ताउस कहते हैं, ताउस ताबी है, इब्ने अब्बास के शागिर्द हैं, कहते हैं कान रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यदा यदहु अल-युम्ना अला यदिहि अल-युस्रा थुम्मा यशुद्दु बैनहुमा अला सदरिही व फी सलाह, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने दाएं हाथ को नमाज में बाएं हाथ पर रखते और उसको बांध लेते सीने पर जबकि आप नमाज में होते थे, सीधा हाथ उल्टे हाथ पर सीने पर बांधते थे नमाज में। इससे भी साबित होता है कि नमाज में हाथ सीने पर बांधना चाहिए। अला सदर ही का लफ्ज़ यहाँ मौजूद है, ये सुनन अबी दाऊद में हदीस मौजूद है, सुनन अबी दाऊद में रिवायत मौजूद है, और ये मुरसल रिवायत है, लेकिन मुरसल रिवायत अहनाफ के नज़दीक हुज्जत है और दूसरी रिवायतों से तकवीत पाकर ये भी सही के दर्जे में पहुँच जाती है। हुल्बताई की एक और रिवायत है, फरमाते हैं रअयतु नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यनसरिफु अन यमीनिही व अन यसारिही ورأيته قال يضع هذه على صدره, मैंने अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखा कि आप नमाज में दाएं और बाएं दोनों तरफ से फिरते थे, या नमाज में सलाम फिरते थे, दोनों माना हो सकते हैं, और पलटना भी होता है, और मैंने देखा कि आप इसको अपने सीने पर बांधते थे। وصفّ يحيى اليمنى على اليسرى فوق المفصل, कि यहया ने रावी ने जोड़ पर इस तरह से बांध कर अपने सीने पर रख के बताया कि आप सीने पर इस तरह से हाथ को बांधते थे। ये तीसरी हदीस हुई हुल्ब अत्ताई की, ये मुसनद अहमद में है और ये हसन दर्जे की रिवायत है, ये खुद रिवायत मोतबर है। और इसके साथ दो और रिवायतें हैं और भी हैं, वो हम उस दर्स में देखेंगे इंशाअल्लाह। तो ये रिवायतें हैं जिससे मालूम होता है कि नमाज में सीने पर हाथ बांधना चाहिए। बाद लोग कहते हैं कि देखो ये औरतों की तरह हाथ बांध रहे हैं, कि सीने पर हाथ बांधते हैं औरतों की तरह बांधते हैं, उनको पूछेंगे आप बताइए औरतें सीने पर बांधे उसकी दलील क्या है? वाइल इब्ने हुजर की दलील है, जो हदीस मैंने पहली पढ़ी वो औरतों के लिए सीने पर हाथ बांधने की दलील कौन सी देते हैं? वाइल इब्ने हुजर रदी अल्लाह तआला की। अमल किसका है उसमें? यानी नबी का अमल औरतों के लिए चलेगा और मर्दों के लिए नहीं चलेगा? आप बताइए क्या, यानी ये हदीस हमारे लिए ज़ईफ़ हो जाती है मर्दों के लिए, और औरतों के लिए आप उसको जब बयान कर रहे हैं तो पूरी प्यारी और सही हो जाती है। सोचने की चीज़ है, पूछिए जिससे भी है पूछिए औरतों के लिए क्या दलील है कि उसी ने पे बांधे। बहरहाल नमाज में दुआए इस्तिफ्ताह पढ़ना चाहिए। हाथ बांधने के बाद सबसे पहला काम क्या करेगा आदमी? आउज़ु नहीं, बिस्मिल्लाह नहीं, सबसे पहले क्या पढ़ेगा? दुआए इस्तिफ्ताह, या जिसको सना हमारे यहाँ कहते हैं। क्या है वो? अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला कहते हैं कान रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यस्कुतु बैन अत-तकबीर व बैन अल-क़िराअति इस्कातन, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तकबीर और किरात के बीच में थोड़ी देर चुप हो जाते थे, सुकूत करते थे। किरात और तकबीर, अल्लाह अकबर कहा उसके बाद थोड़ा चुप हो जाते थे, कब तक? किरात अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल शुरू करने वाले किरात, उसके बीच में एक गैप होता था, चुप हो जाते थे। قال احسبه قال هنيه, रावी कहते मैं समझता हूँ उन्होंने कहा कुछ देर के लिए चुप होते थे।
فقلت بأبي وأمي يا رسول الله, میں نے کہا, صحابی کہتے ہیں, میں نے کہا میرے ماں باپ آپ پر فدا ہوں اے اللہ کے رسول. اسکاتک بین التکبیر والقراء ما تقول, تکبیر اور قرات کے بیچ میں آپ چپ ہو جاتے ہیں, آپ کیا پڑھتے ہیں, آپ کیا کہتے ہیں؟ قال اقول اللهم باعد بيني وبين خطاياي كما باعدت بين المشرق والمغرب, اللهم نقني من الخطايا والذنوب كما ينقى الثوب الابيض من الدنس. بعض روایات میں ذنوب ہے, بعض میں نہیں, جو میں پڑھ رہا ہوں اس میں نہیں ہے. كما ينقى الثوب الابيض من الدنس, اللهم اغسل خطاياي بالماء والثلج والبرد. یہ دعا ہے, اس کا ترجمہ تاخیر ہوگی اس لیے میں نہیں کر رہا ہوں. اس کو بخاری مسلم دونوں نے روایت کیا ہے. تو یہ جو دعا ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, دعا استفتاح, استفتاح کہتے ہیں شروع کرنا, تو نماز شروع کرنے میں پہلے یہ دعا پڑھی جائے گی. تو یہ دعا آپ صلی اللہ علیہ وسلم پڑھتے تھے. اس سے ایک بات یہ بھی ثابت ہوتی ہے, اولاً تو یہ کہ یہ دعا بہت سارے لوگوں کو معلوم نہیں ہے, دوسری بھی دعا اس میں آئی ہے سبحانک اللہم وبحمدک, عام طور سے جو لوگ پڑھتے ہیں وہ تبارک اسمک, یہ پوری جو دعا ہے یہ بھی پڑھ سکتے ہیں, کوئی حرج نہیں ہے. یہ بھی ثابت ہے, صحیح مسلم میں بھی ہے اور ابو داؤد میں بھی ہے. صحیح مسلم میں حضرت عمر سے ہے, ابو داؤد میں خود اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ہے. لہٰذا یہ دعا اور وہ دعا جو چاہے آدمی پڑھ سکتا ہے. اس میں ایک بات یہ ثابت ہوتی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم یہ دعا زور سے پڑھتے تھے یا آہستہ؟ اپنے آپ, اس میں لکھا ہوا ہے آہستہ, اپنے آپ معلوم ہو رہا ہے, کیونکہ ان کو سننے نہیں آیا تو فوراً پوچھا آپ چپ ہو جاتے ہیں کیا پڑھتے تھے, کیا پڑھتے ہیں آپ؟ معلوم ہے کہ یہ زور سے اگر پڑھتے تو معلوم ہو جاتا. تو معلوم ہے کہ یہ دعا کیسے پڑھنا چاہیے, آہستہ آہستہ. بہت سارے بولتے سن آہستہ پڑھنے کی دلیل کیا ہے, اب نہیں سمجھتا آدمی کی اس کی اپنی مجبوری ہے, مصیبت ہے, اس کو بتانا چاہیے دیکھو یہ ایسا ہے کہ اگر آپ زور سے پڑھتے تو معلوم ہو جاتا, آپ آہستہ پڑھتے تھے اس لیے معلوم نہیں ہوا, آپ پوچھا. تو یہ دعا آہستہ پڑھنا چاہیے, یہ بخاری مسلم کی حدیث ہے. یہ دعا پڑھنے کے بعد میں تعوذ پڑھنا چاہیے. تعوذ کا مطلب ہوتا ہے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, یا اس طرح کے کلمات جس میں شیطان سے اللہ کی پناہ مانگی جاتی ہے. اللہ نے فرمایا فَإِذَا قَرَأْتَ الْقُرْآنَ فَاسْتَعِذْ بِاللَّهِ مِنَ الشَّيْطَانِ الرَّجِيمِ, جب بھی تو قرآن پڑھا کرے تو شیطان مردود سے اللہ کی پناہ مانگ لیا کر. تو معلوم ہوا قرآن کے پہلے تعوذ ہے, بعد میں نہیں. سمجھ میں آ رہا ہے؟ قرآن سے پہلے, قرآن پڑھنے کے پہلے تعوذ ہونا چاہیے, اعوذ ہونا چاہیے, اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم یا جو بھی کلمات ہیں. یہ سورہ النحل کی آیت ہے. ابو سعید الخدری رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اذا قام من اللیل فکبر, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جب رات کی نماز کے لیے کھڑے ہوتے تو آپ تکبیر کہتے. قال سبحانک اللہم وبحمدک وتبارک اسمک وتعالی جدک ولا الہ غیرک. جب آپ نماز کے لیے کھڑے ہوتے رات کی نماز کے لیے تو آپ سب سے پہلے کیا پڑھتے؟ تکبیر کے بعد یہ ثنا پڑھتے ہیں. پھر کہتے اعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان الرجیم من حمزہ ونفخہ ونفثہ ثم یستفتح صلاته, پھر اس کے بعد اپنی نماز شروع کرتے ہیں. تو معلوم ہوا کہ تکبیر, تکبیر کے بعد ثنا, ثنا کے بعد اعوذ باللہ, اس کے بعد باقی آگے پڑھنا چاہیے. تو یہ دلیل کہاں سے ملی ہم کو؟ یہ ابو داؤد ترمذی میں حدیث موجود ہے, مسند احمد اور دارمی میں بھی موجود ہے, اور یہ حسن درجے کی روایت ہے. تو خود اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ عمل ہم کو ملتا ہے. بہت سارے لوگوں کو تعجب ہوگا جو پہلی بار ہی سن رہے ہوں گے, کیا حدیث میں اتنا تفصیل ہوتی ہے؟ حدیث میں اس سے زیادہ تفصیل ہوتی ہے, لیکن اپنے پاس ٹائم کم ہے اس لیے میں تھوڑا تھوڑا بتا رہا ہوں, ورنہ ایک ایک مسئلے میں کئی حدیثیں ہوتی ہیں. تو حدیث میں مسائل آتے ہیں, اس لیے حدیثوں سے دین کو لینا چاہیے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت پر عمل کرنے کے لیے حدیث کی طرف رجوع کرنا پڑے گا. ایسا کرنے والوں کو اہل حدیث کہتے ہیں. سمجھ میں آئے؟ ایسا کرنے والوں کو کیا اور کیا بولیں گے آپ بتائیے؟ حدیث کے, دین سیکھنے کے لیے حدیث کی طرف رجوع کرنے والے اہل حدیث ہیں. اور معلوم پڑھنے کے بعد میں اچھا حدیث میں ایسا ہے, زبردستی توڑ مروڑ کے اس کو چھوڑنے والے نہیں, لینے والے ہیں. کیونکہ جب چھوڑا تو وہ اہل کہاں ہوا؟ نا اہل ہوا. جب جانتے بوجھتے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بات کا انکار کر دے آدمی, تو ایسا آدمی یہ اہل حدیث نہیں ہوا, یہ نا اہل ہوا. اللہ تعالیٰ سب کو ہدایت دے اور ہم کو ہدایت پر جمائے رکھے.
तो ये पहली चीज मालूम है। इसके बाद आउदू के बाद में बस बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ना चाहिए, जिसको बसमला कहते हैं। तस्मिया और बसमला में फ़र्क क्या है? तस्मिया अलग है, बसमला अलग है। तस्मिया है बिस्मिल्लाह कहना, जैसे खाते वक्त आप क्या कहेंगे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, आमंतु बिल्लाह, क्या बोलेंगे आप खाते वक्त? सिर्फ बिस्मिल्लाह। बाद कहते हैं बिस्मिल्लाहि व अला बरकतिल्लाह, साबित नहीं है। सिर्फ बिस्मिल्लाह इतना कहकर आदमी खाना शुरू कर सकता है, कोई उसके लिए रुकावट नहीं है। लेकिन ये तस्मिया है, इस तरह से वुजू में तस्मिया होता है बिस्मिल्लाह। लेकिन बसमला किसको कहते हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, जो कुरान में भी लिखा होता है, जो कुरान की आयत है, तो इसको बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम कहते हैं। तो एक आदमी को चाहिए कि वो अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम के बाद क्या पढ़े? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इसकी दलील क्या है? अनस रज़ियल्लाहु तआला कहते हैं, सल्लैतु मा रसूलिल्लाहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम व अबी बकर व उमर व उस्मान, मैंने नमाज पढ़ी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ, अबू बकर रज़ियल्लाहु तआला के साथ, उमर रज़ियल्लाहु तआला के साथ और हज़रत उस्मान रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के साथ। फलम अस्मा अहदम मिनहुम यक़्रा बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, मैंने इनमें से किसी को भी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ते नहीं सुना। तो मालूम हुआ कि ऐसा सुनना यानी ऐसा ज़ोर से पढ़ना सही नहीं है। सुन्नत क्या है? इसको आहिस्ता पढ़ा जाए कि नहीं पढ़ा जाए। तो ये रिवायत जो मैंने ज़िक्र की है बुखारी मुस्लिम की है, मुसनद अहमद के अल्फाज हैं, वकानु ला यजहरूना बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, ये लोग अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और तीनों खुलफा अबू बकर व उमर व उस्मान रज़ी अल्लाह अन्हुम, ये ला यजहरूना बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम ज़ोर से बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहीं पढ़ते थे। मालूम आप पढ़ते थे लेकिन ज़ोर से ऊँची आवाज़ से नहीं पढ़ते थे। तो इमाम क़िरत कैसी शुरू करेगा? अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन से, समझ में आए? तो ये हदीस से साबित है। इसी तरह से क्या सूरतुल फातिहा के बाद नई सूरत जब शुरू करेगा तो क्या तब बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ना चाहिए कि नहीं पढ़ना चाहिए? बिला शुबा पढ़ना चाहिए। अगर नई सूरत शुरू कर रहा है, शुरुआत से अगर पढ़ रहा है, तो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ना चाहिए। अगर बीच में से कहीं से भी पढ़ रहा है तो उसके लिए ज़रूरी नहीं, क्योंकि कुरान में बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम का पढ़ लिखा हुआ होता है बीच में, सूरत की शुरुआत में, समझ में आ रहा है? तो अगर कोई शुरुआत से सूरत पढ़ रहा है तो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वहां से है, ना कि बीच में से, इसको याद रखें। लिहाजा अनस इब्ने मालिक रदी अल्लाह तआला कहते हैं, सल्लैतु खल्फ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम व अबी बकर व उमर व उस्मान, मैंने अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अबू बकर व उमर व उस्मान के पीछे नमाज पढ़ी, फकानु यस्तफ्तिहून बि अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, ये नमाज शुरू करते थे तो अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन से शुरू करते थे, यानी वो सुनने सबसे पहले आता था। तकबीर के बाद सबसे पहले क्या सुनने आता था? अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। ला यज़कुरूना बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, वो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहीं पढ़ा करते थे, यानी इसका जिक्र नहीं करते थे। फ़ी अव्वल क़िरातिन वला फ़ी आखिरहा, न शुरुआत में न आखिर में, यानि सूरह फातिहा के पहले भी ज़ोर से नहीं पढ़ते थे और सूरह फातिहा के बाद भी ज़ोर से, यानि नई सूरत के पहले भी नहीं पढ़ते थे ज़ोर से। तो कैसा पढ़ना पड़ेगा? आहिस्ता से। इसको इमाम मुस्लिम ने रिवायत किया है। आप देख रहे हैं कितना डिटेल में आता है नमाज के बारे में, क्या क्या होना चाहिए, ठीक है। इसके बाद क्या पढ़ना चाहिए? जैसे कि आपने देखा अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन से नमाज शुरू होती थी, यानी सबसे पहले क़िरत किसकी होगी? सूरतुल फातिहा की। इसकी कितनी अहमियत है? बुखारी और मुस्लिम की हदीस में है, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, ला सलाता लिमन लम यक़्रा बिफातिहतिल किताब, उसकी नमाज नहीं जो फातिहतुल किताब न पढ़े। फातिहतुल किताब किसको कहते हैं? सूरतुल फातिहा को। जो सूरह फातिहा न पढ़े उसकी नमाज नहीं। तो ये कहाँ है? ये खुद अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि जो सूरतुल फातिहा न पढ़े उसकी नमाज नहीं। ये बुखारी और मुस्लिम की हदीस है। क्या इमाम के पीछे भी सूरतुल फातिहा पढ़ना चाहिए? बेशक पढ़ना चाहिए, क्योंकि ये खुद अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सिखाया है। आइए देखते हैं कैसा सिखाया है।
اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من صلی صلاۃ لم یقرا فیہا بام القرآن فہی خداج صلاخا غیر تمام. آپ نے فرمایا کہ جو بھی کوئی نماز پڑھے, جو بھی شخص کوئی بھی نماز پڑھے اور اس میں ام القرآن یعنی سورۃ الفاتحہ نہ پڑھے, اس کا ایک نام ام القرآن ہے, نہ پڑھے تو اس کی نماز کیا ہے؟ خداج ہے. تین بار کہا فہی خداج فہی خداج فہی خداج, غیر تمام, مکمل نہیں ہوئی اس کی نماز. خداج کہتے ہیں ایسے بچے کو جو اونٹ کا پیدا ہو لیکن آدھا ہی پیدا ہو, پیدا ہوتے ہی وہ مر جاتا ہے, جیتا نہیں ہے, تو ایسے بچے کو کیا کہتے ہیں؟ خداج. وہ پڑا تو ہے لیکن وہ کیا ہو گیا؟ مر گیا. تو آپ نے اس سے تشبیہ دی اس کو. فقیل علی ابی ہریرہ, اس حدیث کی نقل کرنے والے کون ہیں؟ ابو ہریرہ صحابی ہیں. ان ان سے کہا گیا ان نکون وراء الامام, ہم امام کے پیچھے بھی ہوتے ہیں نماز میں, اکیلے بھی پڑھتے ہیں وہ تو ٹھیک ہے لیکن امام کے پیچھے بھی ہوتے ہیں, تو یعنی پڑھے کہ نہیں پڑھے امام کے پیچھے, جب ہر نماز کے بارے میں آ رہا ہے تو امام کے پیچھے کی نماز میں پڑھے کہ نہیں پڑھے. فقال اقرا بها فی نفسک, انہوں نے کہا اپنے جی میں پڑھ لے, اپنے جی میں پڑھ لے. معلوم ہوا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو اس حدیث کے راوی ہیں ان کا فتویٰ یہ ہے کہ امام کے پیچھے اپنے جی میں یعنی آہستہ سے سورۃ الفاتحہ پڑھ لینا چاہیے. اس سے یہ بھی ثابت ہوا کہ امام کے پیچھے آہستہ پڑھنا چاہیے, اس سے یہ بھی ثابت ہوا کہ امام کے پیچھے پڑھنا چاہیے, اس سے یہ بھی ثابت ہوا کہ ہر نماز میں پڑھنا چاہیے, کیونکہ ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ نے فرق نہیں کیا سری میں پڑھنا چاہیے جہری میں پڑھنا چاہیے. اس پہ اور سمجھاتا لیکن ٹائم نہیں ہے. یہ حدیث صحیح مسلم میں ہے, یہ حدیث صحیح مسلم میں, ہم شارٹ میں دیکھ رہے ہیں سب, دلیل کیا ہے بتاؤ تمہاری دلیل کدھر ہے؟ امام کے پیچھے پڑھنے کا حکم خود نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی دیا. عبادہ ابن صامت صحابی ہیں, کہتے ہیں کنا خلف رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, ہم اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے تھے یعنی نماز میں. کب؟ فی صلاۃ الفجر, فجر کی نماز میں. فقرأ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فثقلت علیہ القراءۃ, آپ نے قرأت کی تو آپ پہ قرأت بھاری ہو گئی. قرأت کیا ہو گئی؟ بھاری ہو گئی, پڑھ نہیں پا رہے تھے, بھاری ہو گئی, تکلیف ہو رہی تھی پڑھنے میں. فلما فرغ قال لعلکم تقرؤون خلف امامکم, جب آپ نماز پڑھ چکے تو آپ نے کہا شاید تم امام کے پیچھے پڑھتے ہو. کس سے کہہ رہے ہیں آپ؟ مقتدی سے, مقتدیوں سے کہتے شاید تم امام کے پیچھے پڑھتے ہو. قلنا نعم حدن یا رسول اللہ, سب نے کہا ہاں اے اللہ کے نبی ہم پڑھتے ہیں جلدی جلدی, امام کے پیچھے جلدی جلدی پڑھتے ہیں. قال لا تفعلوا الا بفاتحۃ الکتاب, آپ نے کہا امام کے پیچھے مت پڑھو سوائے فاتحۃ الکتاب کی. فَإِنَّهُ لَا صَلَاةَ لِمَنْ لَمْ يَقْرَ بِهَا, اس لیے کہ جو سورۃ الفاتحہ نہ پڑھے اس کی نماز نہیں. تو اس حدیث کو امام ابو داؤد اور دوسرے محدثین نے روایت کیا ہے, اور شیخ الالبانی کہتے ہیں وَهَذَا إِسْنَادٌ جَيِّدٌ لَا مَطْعَنَ فِيهِ كَمَا قَالَ الْخَطَّابِ فِي الْمَعَالِمِ, معالم السنن میں خطابی نے بات کہی, یہ ایسی سند ہے کہ جس میں کوئی متعن, کوئی اس میں جرا نہیں ہے, کوئی پرابلم نہیں ہے. تو اصل صفت الصلاۃ النبی میں شیخ البانی نے بات کہی ہے. تو اس سے معلوم ہوا کہ نماز فجر کی تھی تو جہری کی تھی کہ سری تھی؟ جہری, زور سے تھی کہ آہستہ تھی؟ جہری یعنی زور سے, زور سے جو بولتے ہیں نا, تو جہری یاد رکھیے جہری زور سے, اور سری سر کیسا آتا ہوا آہستہ سے, ہاں اب سمجھ میں آئے گا, تھوڑا ایسا سے کہے تو سمجھ میں آتا ہے جلدی جلدی, بولے جار یہ سر کیا ہے سمجھ میں آیا, سر دکھ رہا میرا, سر دکھ رہا ہے. تو جہری اور سری, تو اس میں فجر کی نماز تھی اور آپ نے پوچھا پڑھتے ہو, کہا کہ ہاں پڑھتے ہیں, تو وہ کیا پڑھتے تھے؟ صرف سورہ فاتحہ پڑھتے تھے؟ نہیں, اور بھی پڑھتے تھے, اسی لیے آپ نے کیا کہا مت پڑھو سوائے سورہ فاتحہ کے. تو معلوم ہوا کہ جب دوسرا پڑھتے تھے تبھی تو منع کیا, اگر وہ پڑھتے ہی نہیں تھے دوسرا صرف سورہ فاتحہ پڑھتے تھے تو منع کس سے کیا اور سورہ فاتحہ پڑھو؟ بعض لوگ پوچھتے ہیں کہ باقی سورتیں نہیں پڑھنا 113 اور سورہ فاتحہ ہی پڑھنا, یہ کدھر ہے؟ ہر اتنا سمجھ میں نہیں آ رہا تو کدھر ہے؟ اتنا سادہ معاملہ ہے,
आपने बाकी सब से मना करके हुक्म किसका दिया? तो बाकी पूरा कुरान आया कि कोई खास सूरत आई उसमें मत पढ़ो सिवाय सूरह फातिहा के। तो इससे मालूम हुआ कि सिर्फ सूरह फातिहा पढ़ना चाहिए, बाकी कुछ भी नहीं। दूसरे ये कि सहाबा ने कहा हम जल्दी जल्दी पढ़ते हैं, तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि इमाम के बाद पढ़ो, इमाम के पहले पढ़ो, इमाम के साथ पढ़ो, कुछ कहा? सहाबा ने कहा हम जल्दी जल्दी पढ़ते हैं। तो कोई टाइमिंग तय हुआ इसमें? आपने पूछा भी नहीं, बताया भी नहीं, खाली पढ़ते हैं मालूम पड़ा। आपने नहीं पूछा पहले पढ़ते हो, बाद में पढ़ते हो, कब पढ़ते हो। तो मालूम हुआ कि जब भी आदमी नमाज के लिए आए वो सूरह फातिहा पढ़े, चाहे इमाम किरत कर रहा हो, चाहे उसकी सूरह फातिहा हो चुकी हो या नहीं हुई हो, क्योंकि क़याम में पढ़ते थे और सबके सब शुरू से थे, ज़रूरी नहीं था। और कब पढ़ते थे मालूम नहीं, तो इसमें आपने पढ़ते थे को बाकी रखा और जल्दी पढ़ते थे को कबूल कर लिया। तो कोई आदमी जल्दी जल्दी चाहे इमाम से पहले पढ़ ले सूरह फातिहा, कोई हरज नहीं है, इसलिए कि इसका कोई मकाम तय नहीं है, इसका कोई मकाम तय नहीं है। बाज़ उलमा ने कहा बेहतर यह है इमाम एक एक आयत पढ़ के अगर रुके तो बीच में एक एक आयत ये भी पढ़ता चला जाए ताकि सुकूत में पढ़ ले और कोई मसला नहीं। लेकिन ऐसा इमाम मिलना चराग लेके आपको वो सूरे पे रुक जाए तो बहुत एहसान। और बाज़ औक़ात इमाम साहब भी ऐसे थोड़े होते हैं कि वो देखते ही आमीन वाले भी पीछे आए हुए आज मेरे, तो क्या करते बोलीन, उसके बाद पूरा आलम नशरा का सतर्क शुरू करते हैं, मैं तुमको टाइम नहीं दूंगा बोल रहे थे। तो ये क्या है, ये कोई वो खुदा आमीन बोलना उसके लिए ज़रूरी है, वो खुदा आमीन कहना चाहिए। तो बहरहाल हर आदमी अलग अलग सोच रखता है, जो आदमी जिसको जो सही लगता है वो करता है, हम किसी को क्या बोल सकते हैं। हाँ उसको ये बोल सकते हैं कि दलील ये है, आप उसके बाद जो चाहे करो। तो ये हदीस अबू दाऊद की है। बाद लोग कहते हैं कि तुम लोग सहाबा का अमल नहीं लेते, हज़रत उमर का अमल क्या है? देखिए यजीद इब्ने शरी कहते हैं अन्नहु सअला उमरा अनिल क़िराअति खल्फल इमाम, उन्होंने यजीद इब्ने शरीक ने ताबई हैं, उन्होंने उमर रदी अल्लाह तआला से इमाम के पीछे किरत करने के बारे में पूछा। फ़क़ाल इक़रा बिफातिहतिल किताब, हज़रत उमर ने क्या कहा? सूरह फातिहा पढ़। किधर? इमाम के पीछे सूरह फातिहा पढ़। कुल्त व इन कुन्त अंत, यानी आप हो तब भी, यानी आप इमाम है आपके पीछे मैं हूँ तब भी। क़ाला व इन कुन्त अना, हाँ मैं हूँ तब भी, यानी इमाम के पीछे भी। कुल्त व इन जहरता, अगर आप जोर से पढ़ें तब भी। दो जिन्नात आ रहे हैं सब, अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। व इन जहरता, पूछा कि अगर आप जोर से पढ़ें तब भी। क़ाला व इन जहरतु, कहा कि अगर मैं जहर करूं तब भी। तो ये किसका फतवा है? उमर इब्न खत्ताब रदी अल्लाह तआला अन्हु। हमको दूसरे मिसाल में याद दिलाते हैं बहुत सारे हमारे भाई कि हज़रत उमर खुल्फ़ाए राशिदीन में से उनकी नहीं, ये किसका फतवा है? ये उमर रदी अल्लाह तआला अन्हु का है। तो ये भूलना नहीं चाहिए। ये दारक़ुतनी में और इसी तरह से बहकी में अलकुबरा में रिवायत मौजूद है और सही है। तो इस रिवायत से मालूम हुआ कि इमाम के पीछे सिर्री जहरी में सब में मुक्तदी को किरत करना चाहिए। सिरी में इमाम के पीछे सूरह फातिहा के अलावा, सिरी किसको कहते हैं? ज़ोहर और असर की नमाज। ज़ोहर और असर में इमाम के पीछे सूरह फातिहा के बाद पहली दो रकतों में और भी कुरान पढ़ना चाहिए अगर कोई सूरत याद है तो। क्या दलील है? जाबिर इब्ने अब्दुल्लाह रदी अल्लाह तआला कहते हैं कुन्ना नक़रऊ फ़ी ज़ोहर वल असर खल्फल इमाम, हम ज़ोहर और असर में इमाम के पीछे किरत करते थे। कैसे? फिर रकअतैन अल-उलयैन बिफातिहतिल किताब वस्सूरह, पहली दो रकतों में सूरह फातिहा और एक सूरत। व फिल उखरयैन बिफातिहतिल किताब, बाद की दो रकतों में सिर्फ फातिहतुल किताब यानी सूरह फातिहा। मालूम है कि जहर और असर में मुक्तदी को चाहिए कि इमाम के पीछे पहली दो रकतों में सूरह फातिहा और सूरह पढ़े और बाद की दो रकतों में सिर्फ सूरह फातिहा पढ़े। बाद लोग इसको खाली और भरी हुई कहते हैं, समझ में आता है? अच्छा है, तो पहली दो भरी हुई हो और बाकी दो कैसी हो? खाली हो। या आप कह सकते हैं पहली दो जो हैं सूरह फातिहा के अलावा सूरत हो और बाकी में सिर्फ सूरह फातिहा हो। ये इब्ने माजा की रिवायत है और सही रिवायत है। जब सूरह फातिहा आदमी पढ़ ले तो उसको उसके बाद आमीन कहना चाहिए। अगर सिरी नमाज है तो आहिस्ता से और जहरी है तो ज़ोर से, क्योंकि हदीस में आया कि जब इमाम कहे तो तुम भी कहो। मालूम हुआ कि इमाम पढ़ेगा तो तुमको कहना पड़ेगा। या इसी तरह से इमाम जब दौलीन कहे तो तुम कहो, तो मालूम हुआ कि उसके दौलीन पे कहना है तो कैसे मालूम पड़ेगा? वो दौलीन बोला कैसे मालूम पड़ेगा?
बाजू में जाके रुकेंगे उसके, कैसे बोला कि नहीं बोला, या वह हाथ उठा के बोलेगा बोल दिया, तो ये कौन सी नमाज में मिलेगा? जहरी नमाज में, फज्र में, मगरिब में और इशा में। वाइल इब्ने हुजर रदियल्लाहु तआला कहते हैं, कान रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इदा क़रा वलद्दालीन قال آمين ورفع بها صوته। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब वलद्दालीन की क़िरत पर आते तो आप ये पढ़कर आमीन कहते और अपनी आवाज़ ऊंची करते हैं। आमीन में क्या होती है? आवाज़ आपकी ऊंची। ورفع بها صوته, आमीन से अपनी आवाज़ ऊंची करते हैं, यानी आमीन ऊंची आवाज़ में कहते हैं। इसको इमाम अबू दाऊद, तिर्मिज़ी, नसई, इब्न माजा ने रिवायत किया है और ये रिवायत सही है। इससे मालूम हुआ कि इमाम को क्या चाहिए, वो ज़ोर से आमीन कहे, जब वो दालीन की क़िरत करे तो ज़ोर से आमीन कहे, क्योंकि इनको मालूम पड़ रहा है तो कौन सी नमाज है, ये जहरी है। ऊंची आवाज़ से पढ़ना जहरी नमाज में है और आमीन जहर में करेगा। वाइल इब्न हुजर रदियल्लाहु तआला कहते हैं कि अन्नहु सल्ला खल्फ रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फजहरा बि आमीन, कि मैंने अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पीछे नमाज पढ़ी तो आपने जहर से आमीन कही। जहर के माना होते हैं ज़ोर से कहना, तो आपने ज़ोर से आमीन कही। इसको अबू दाऊद ने रिवायत किया और ये हसन सही दर्जे की रिवायत है। कभी हसन और सही दोनों जमा भी हो जाते हैं। हुक्मन सही है और सनदन हसन है। मुक्तदी भी इमाम के पीछे क्या कहे? आमीन। कैसे कहे? वो आहिस्ता तो ये भी आहिस्ता, वो ज़ोर से तो ये भी ज़ोर से। लेकिन अगर उसको मालूम नहीं है आहिस्ता पढ़ रहा है आमीन या गलती जिद में आके आहिस्ता बोल रहा है, तो ये अपना अमल कर ले, ये अपना अमल कर ले। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, इदा अम्मन अल इमाम फअमिनु, जब इमाम आमीन कहे तो तुम भी आमीन कहो। फइन्नहु मन वाफ़क़ तअमीनहु तअमीन अल मलाइकति गुफिर लहु मा तक़द्दम मिन ज़म्बिही, तो जो जिसकी आमीन फरिश्तों की आमीन के मुआफिक हो जाए तो उसके पिछले सारे गुनाह माफ हो जाएंगे। तो यहां क्या कहा गया, जब इमाम आमीन कहे तो तुम भी आमीन कहो। कैसे मालूम पड़ेगा इमाम ने आमीन कही? इमाम जब जोर से आमीन कहेगा तो मालूम हुआ कि इमाम को भी जोर से आमीन कहना चाहिए और इमाम के पीछे मुक्तदी को भी जोर से आमीन कहना चाहिए। यहां पर यह कहा गया कि जिसकी आमीन फरिश्तों की आमीन के मुआफिक हो जाए, उलमा ने कहा इसका मतलब यह है कि फरिश्ते इमाम के ताबे होकर आमीन कहते हैं, तो ये भी मुक्तदी भी क्या करे? इमाम के ताबे होकर आमीन कहे। ऐसा ना हो कि इमाम ने अभी तक के आमीन नहीं कही, इमाम के पहले ही आमीन कह दे, ऐसा नहीं होना चाहिए। और इमाम को भी चाहिए कि दालीन के बाद ज़्यादा रुके नहीं, जल्दी से आमीन कह दे ताकि पीछे मुक्तदी उससे आगे ना बढ़ जाए। समझ में आ रहा है? तो यह हदीस बुखारी और मुस्लिम की है, जिससे मालूम होता है कि इमाम की आमीन पर मुक्तदियों को आमीन कहना चाहिए। एक हदीस में आपने फरमाया, इदा قال الامام غير المغضوب عليهم ولا الضالين فقولوا آمين, जब इमाम غير المغضوب عليهم ولا الضالين कहे तो तुम आमीन कहो। यानी इमाम के गैर المغضوب عليهم ولا الضالين पर भी आदमी आमीन कह सकता है, चाहे वह आहिस्ता कह रहा हो। अब किसी का मसला है वो आहिस्ता ही बोलता है, इमाम पीछे क्या करेगा? जोर से आमीन, मुक्तदी पीछे क्या करेगा? इमाम के पीछे आमीन कहेगा, क्योंकि इस हदीस से ये भी मालूम होता है कि दालीन कहे तो भी आमीन पीछे कह सकते हैं। वहां पर आमीन के पीछे आमीन इसलिए कहा गया कि इमाम तो बोलेगा ही, इमाम तो बोलेगा ही, इस एतबार से वहां पर कहा गया है, क्योंकि इमाम ने कहना चाहिए, क्योंकि उसको किसकी इत्तिबा करना चाहिए? नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की। फइन अल मलाइकत तकुलु आमीन वल इमाम यकुलु आमीन, इसलिए कि फरिश्ते भी आमीन कहते हैं और इमाम भी आमीन कहता है। फमन वाफ़क़ तअमीनहु तअमीन अल मलाइकति गुफिर लहु मा तक़द्दम मिन ज़म्बिही, तो जिसकी आमीन फरिश्तों की आमीन के साथ मिल जाए तो वो उसके पिछले गुनाह माफ़ होंगे। बाद लोगों ने कहा इसका मतलब ये है कि फरिश्ते आहिस्ता आमीन कहते, देखो तुमको सुनने आती आमीन फरिश्तों की नहीं, तो वह आहिस्ता बोलते हैं, तो हदीस में कि उनके जैसी तुम्हारी आमीन हो जाए तो गुनाह माफ, तुम भी उनके जैसी आमीन बोलो, सुनने नहीं आना चाहिए। क्या सही है? नहीं है, क्योंकि फरिश्ते अगर पुकारे भी तो हमको सुनने आता नहीं आता। रोज़ाना फरिश्ते क्या ऐलान लगाते हैं? ए अल्लाह खर्च करने वाले के माल को बढ़ा और रोक के रखने वाले के माल को बर्बाद कर, रोज़ाना ऐलान करते फरिश्ते, सुनने आता?
फिर ये ऐलान है, फरिश्तों का ऐलान सुनने आता है आपको? नहीं आता है। तो फरिश्ते आहिस्ता कहे तो भी सुनने नहीं आता, फरिश्ते जोर से कहे तो भी सुनने नहीं आता। तो अब सुनने नहीं आता से आपने कैसे तय किया कि आहिस्ता कहते हैं? हम कहते हैं कि वो जोर से कहते हैं लेकिन सुनने नहीं आता है, समझ में आ रहा है? तो सुनने नहीं आने से ये लाजिम नहीं आता है कि कोई आहिस्ता कह रहा है। इसकी कई मिसालें दे सकता था, वक्त नहीं हमारे पास, बहरा आदमी एक बर्दाश्त नहीं होता है, बहरा आदमी भैया आप उसको सुनने नहीं आ रहा, चिल्ला चिल्ला के बोलो अभी दूर से, इसको सुनने नहीं आ रहा, तो क्या इसका लाजिम आता है कि बोले खाली मुंह हिला रहा, देखो वो खड़े रह गए वहां पे, इसको सुनने नहीं आ रहा का मतलब ये नहीं कि वो भी आहिस्ता बोल रहा है। बहरहाल तो इस हदीस से इसको इमाम अहमद ने और इब्न खुज़ैमा ने और इब्न हिब्बान ने रिवायत किया है। देखिए कब्र का अज़ाब सुनने आता, इसका मतलब वो चिल्ला रहा मुर्दा कि नहीं चिल्ला रहा? हदीस में क्या है, मैं अल्लाह से दुआ करता कि तुमको सुनाएं जो मैं सुनता हूँ अज़ाब कब्र, तो वो जो चिल्ला रहा है मुर्दा जिसको अजाब हो रहा है वो आपको सुनने आ रहा है, तो क्या आप ये बोलोगे बहुत आहिस्ता से सिर्री चिल्लाता हो? आप बोल सकते हैं इधर आहिस्ता चिल्लाता हो, जोर से नहीं चिल्लाता। सुनना नहीं आना, वो हमारे से गैब में रखा गया है, उससे आप सिर की दलील लो किसी इमाम ने नहीं लिया आज तक। ये कौन से फुकहा हैं? ये सुपर फकीह हैं, ये नए दौर के फकीह हैं, जो ऐसे फकीह हैं जो फकीह कभी थे नहीं। इब्न जुरैज अता से रिवायत करते हैं, कहते हैं कि कुल चुलहू अकाना इब्न जुबैर, अता ताबई हैं और इब्न जुबैर साहबी हैं। अता से इब्न जुरैज ने पूछा कि क्या इब्न जुबैर अकाना इब्न जुबैर युअम्मिनु अला इसरी उम्मिल कुरान, सूरतुल फातिहा पढ़कर क्या इब्न जुबैर अब्दुल्ला इब्न जुबैर आमीन कहते थे? قال نعم, उन्होंने कहा कि हाँ कहते थे, सहाबी आमीन कहते थे। ويؤمن من ورائه, और उनके पीछे भी आमीन कही जाती थी। حتى ان للمسجد للجزا, यहाँ तक कि मस्जिद में गूंज पैदा हो जाती थी। तो गूंज कैसे पैदा होती फरिश्तों की? इसी एकदम खामोशी से गूंज होती क्या कभी? ऐसी कौन सी गूंज है आप बताइए? तो आवाज ऐसी होती थी कि मस्जिद गूंज जाती थी। तो ये मुसनफ अब्दुलरज़ाक में रिवायत मौजूद है और इमाम अल-बुखारी ने भी तालीकन ये रिवायत सही बुखारी में ज़िक्र की है। इससे मालूम होता है कि सहाबा और ताबईन ऐसी आवाज़ से आमीन कहते थे कि उससे मस्जिद हराम में मस्जिद में गूंज पैदा होती थी। ये दलील हमारी है कि ऐसा होता था, ये नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद की चीज़ है, तो ये मनसूख नहीं हुआ है और इतने लोग ऐसा करते थे। तो बहरहाल आमीन ज़ोर से आवाज़ से कहना चाहिए, हाँ इतने ज़ोर से भी नहीं कि कोई लोग डर जाएं क्या हुआ इसको। बाज़ मस्जिदों में कोई आदमी जाता तो इतने ज़ोर से बोलता है कांप जाते लोग कि क्या हुआ इसको। इतने ज़ोर से नहीं, अदब और वक़ार के साथ में आवाज़ से आदमी आमीन कहे, बीमार भी ना हो और एकदम यानी धमाके की तरह भी आमीन ना हो, एकदम लोगों को एकदम घबराहट भी ना हो कि क्या हो गया ये। आमीन आवाज़ से आप हरम में सुनते हैं, आप देखिए एकदम मॉडरेट है वो, ऐसी आमीन हो कि सुनने आए सबको और एकदम बीमार भी नहीं हो। बाद लोग बहुत ही बीमार आमीन बोलते हैं, इतने भी बीमार नहीं होना चाहिए, आवाज़ होना चाहिए उसमें। चलिए आगे बढ़ते हैं। सूरतुल फातिहा के बाद भी किरत करना चाहिए। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक साहब से कहा, इदा कुमत फतवज्जहत इलल क़िबलति फकब्बिर, जब तू नमाज के लिए खड़ा हो और क़िबले की तरफ रुख कर ले तो फिर तकबीर कह, ثم اقرا بما بام القران وبما شاء الله ان تقرا, फिर उसके बाद ام القران पढ़, सूरह फातिहा पढ़, और जो अल्लाह तुझको तौफीक दे, अल्लाह चाहे वो पढ़। तो मालूम हुआ सूरह फातिहा के बाद सूरत भी पढ़ना चाहिए। ये सुनन अबी दाऊद और अहमद और इब्न हिब्बान की रिवायत है, ये हसन दर्जे की रिवायत है। सूरह फातिहा के बाद किरत लाजिम नहीं है, ये सुन्नत है, बेहतर है। अबू हुरैरा रदी अल्लाह तआला की रिवायत है, कहते हैं, फी कुल्ली सलातिन युकरा, हर नमाज में किरत की जाती है। फमा अस्मअना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अस्मअनाकुम, तो जो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमको सुना दिया, हमने तुमको सुना दिया। वमा अख्फा अन्ना अख्फैना अन्कुम, और जो हमसे छुपा दिया, हमने तुमसे छुपा दिया। यानी जो आपने जहरी पढ़ी किरत की, हमने ज़ोर से पढ़ के तुमको किरत की। जिस नमाज में आपने आहिस्ता पढ़ा था, हम भी उसमें आहिस्ता पढ़ते हैं। व इल्लम तजिद अला उम्मिल कुरआन अज्ज़अत, अगर तू उम्मिल कुरआन सूरतुल फातिहा से ज़्यादा न पढ़े,
سورہ فاتحہ کے بعد تو اور نہ پڑھے تو نماز تیری ہو جائے گی. وَإِن زِدْتَ فَهُوَ خَيْر, اور اگر تو اس پہ زیادہ پڑھے تو یہ زیادہ بہتر ہے. یعنی سورہ فاتحہ کے بعد اگر آدمی کچھ نہیں پڑھتا ہے تو اس سے نماز ہو جاتی ہے, لیکن بہتر یہ ہے کہ سورہ فاتحہ کے بعد بھی اور قرآن پڑھنا چاہیے. یہ بخاری میں بھی ہے اور مسلم میں بھی ہے, یہ ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ نے کہا ہے. اسی طرح سے قرأت کیسی کرنا چاہیے, اچھی طرح سے وقار کے ساتھ رک رک کے کرنا چاہیے. ایسے نہیں کرنا چاہیے کہ پیچھے شیر لگا ہے اور اب بھاگنے کے سوا اور کوئی جان بچانے کا طریقہ نہیں ہے. بہت ساری مسجدوں میں خصوصاً آپ کو رمضان میں منظر دکھائی دے گا کہ آدمی ایسا گرتے پڑتے پڑ رہا ہے کہ معلوم نہیں کیا ہو جائے گا, اگر سلو پڑے گا تو کوئی شوٹ کر دے گا اس کا یا کچھ کھو جائے گا اس سے. آہستہ سے اچھے سے آدمی سکون وقار سے قرأت کرے. تیز پڑھنا ہے, اتنا تیز پڑھ کہ تیری زبان تیرا ساتھ دے سکے اور لوگوں کے کان برداشت کر سکے. بہت سارے لوگ تراویح سے ایسا نکلتے ہیں کان یہ کرتے, سر کیا کرو, ایسا زور سے پڑھ رہے تھے چلا چلا کے اور ایسا فاسٹ کہ ایک دم گھبراہٹ ہو رہی تھی اندر, اور گرمی اتنی اس میں. تو ایسے کون بولا آپ کو پڑھنے کو, آپ کو کون بولا اتنا تیز پڑھنے کو؟ کوئی کمپٹیشن ہے اسپیڈ ریڈنگ کا کیا؟ کیوں آپ, اللہ کا حکم کیا ہے؟ 20 رکعت آپ نے لے لی, آپ نے ورتل القرآن ترتیلا نہیں لیا, آپ نے عدد لے لیا ایک ضعیف حدیث سے, آپ نے دلیل لے لی اس کو, لیکن آپ نے اللہ کے کلام سے دلیل کیا کیوں نہیں لی؟ ورتل القرآن ترتیلا, اور قرآن پڑھ اچھی طرح ٹھہر ٹھہر کر. یہ کہاں گیا, یہ ایسا پڑھنے کی دلیل کہاں ہے؟ 20 رکعت پڑھنے کی دلیل دے رہے آپ, آپ ایسا پڑھنے کی دلیل دو ہم کو, کہاں ہے دلیل؟ نہیں ہے. ارے لوگ ایسا, لوگوں کی وجہ سے آپ ایسا کر رہے ہیں, پھر تو لوگوں کی وجہ سے بولنا چاہیے جی. لوگ نہیں پڑھتے اس لیے 8 پڑھو, وہ مانیں گے آپ؟ ہم اگر بولیں بھائی لوگ 20 نہیں پڑھتے 8 پڑھ لو, لوگ ابھی امت کمزور ہے 20 کا تھوڑا کم کر دو, مانیں گے؟ نہیں. تو آپ کیوں کم کیے؟ آپ قرأت میں ایسا بگاڑ, آپ ترتیل کیوں چھوڑ دیا؟ آپ اتنے شارٹ کیوں کیے اس کو, اپنی نمازوں کو ایک دم؟ تو مرضی سے کچھ بھی کر سکتے, اور ہم حدیث کی بنیاد پہ 8 کر دیے تو آپ کو تکلیف ہو رہی کیوں؟ سوچیے. اللہ تعالیٰ قرآن کریم میں فرماتا ہے وَرَتِّلِ الْقُرْآنَ تَرْتِيلًا, قرآن پڑھ ٹھہر ٹھہر کے, سکون وقار سے آدمی پڑھے, ایسا پڑھے کہ اس کو بھی اچھا لگے, سننے والے کو بھی اچھا لگے. یہ سورہ المزمل کی آیت ہے, اور اس سلسلے میں کئی روایت اور بھی آئی ہیں جو میں یہاں ذکر نہیں کروں گا. نماز میں قرأت سے فارغ ہو کر آدمی کو رکوع کرنا چاہیے. رکوع کے معنی جھکنے کے ہیں. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے یا ایھا الذین آمنوا ارکعوا واسجدوا, اے لوگو, اے ایمان والو رکو کرو سجدہ کرو. اللہ نے رکو اور سجدے کا حکم دیا ہے. اب رکو کیسے کرنا چاہیے دیکھیے. اب عباس ابن سہل ابن سعد کہتے ہیں اجتمع ابو حمید و ابو اسید و سہل ابن سعد و محمد ابن مسلمہ, یہ 4 صحابی جمع ہوئے ہیں. فذکروا صلاۃ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, ان میں آپس میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی نماز کا تذکرہ ہوا. کیسے پڑھتے تھے ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نماز, ڈسکس کیے. فقال ابو حمید صحابی نے کہا انا اعلمکم بصلاۃ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, تم سب میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی نماز میں سب سے بہتر جانتا ہوں. ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رکع, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے رکوع کیا. فوضع یدیہ علی رکبتیہ کانہ قابض علیہما, آپ نے اپنے گھٹنوں پر اپنے ہاتھ رکھے ایسے گویا کہ آپ ان کو پکڑے ہوئے ہیں. تو گھٹنوں پہ ہاتھ رکوع میں کیسے رکھے؟ رکھ کے گھٹنے پکڑنا, یہ نبی کا عمل ہے. ووتر یدیہ فنحاہما عن جنبیہ, اور اپنے دونوں ہاتھوں کو وتر کی طرح کیا, اور آپ نے اپنے بازوؤں کو بغل سے دور رکھا. وتر کہتے ہیں جیسے کمان ہوتی ہے, تیر مارنے کی جو کمان ہوتی ہے اس کی جو رسی باندھی جاتی ہے کیسی ہوتی, وہ ایسی ٹیڑھی میڑھی ہوتی, وہ کیسی ہوتی, ایک دم سیدھی ہوتی ہے, تو وتر اس کو کہتے ہیں. تو آپ نے اپنے ہاتھ بالکل سیدھے رکھے, اور وہ کمان کی جو لکڑی ہوتی ہے اس سے چپکتی ہے نہیں, اس سے الگ ہوتی ہے. تو اپنے بازوؤں سے, اپنے سینے سے, اور اس سے پہلو سے آپ نے اپنے دونوں ہاتھوں کو کیا کیا, الگ رکھے, سیدھا رکھا اور گھٹنوں کو پکڑا. یہ رکوع کی کیفیت ہے جو سنن ابی داؤد اور ترمذی کی حدیث سے ملتی ہے.
اور بخاری کے الفاظ ہیں وَإِذَا رَكَعَ أَمْكَنَ يَدَيْهِ مِنْ رُكْبَتَيْهِ، اپنے گھٹنوں پر اپنے ہاتھوں کو رکھتے تھے جمع کر، یہ بخاری میں بھی ہے. تو رکوع میں ایسے بازو ہونا چاہیے اور ایسا سیدھا ہاتھ ہونا چاہیے اور گھٹنوں کو پکڑنا چاہیے. ایک روایت میں ہے کہ آپ نے فرمایا لا تجزی الصلاۃ الرجل حتی یقیم ظہرہ فی الرکوع والسجود، کسی آدمی کی نماز ادا نہیں ہوتی ہے جب تک کہ وہ رکوع اور سجدے میں اپنی پیٹھ کو سیدھا نہ رکھے. یعنی اس کے معنی یہ ہے کہ رکوع سے اٹھ کر سیدھا بیٹھتا نہیں ہے، یا رکوع سے اٹھ کر سیدھا کھڑا نہیں ہوتا ہے، یا اسی طرح سے رکوع میں پیٹھ سیدھی نہیں رکھتا ہے، نماز نہیں ہوگی. اسی طرح سے سجدے میں اگر پیٹھ سیدھی نہیں رکھتا ہے، یا اسی طرح سے سجدے سے اٹھ کر بیٹھتا ہے تو پیٹھ سیدھی نہیں رکھتا ہے، تو بھی نماز اس کی نہیں ہوتی ہے. رکوع اور سجدے میں پیٹھ کو سیدھا رکھنا چاہیے. بعض روایتوں میں، دارقطنی وغیرہ کی روایتوں میں اور بھی روایتیں ہیں، اس میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے رکوع کی کیفیت یہ ہے کہ آپ رکوع ایسا کرتے تھے کہ آپ کی پیٹھ پر اگر پانی ڈال دیا جائے تو پانی چھلکے گا نہیں، گرے گا نہیں. یعنی کیسا ہونا چاہیے، ایک دم سر اور کمر دونوں ایک لیول پر ہونا چاہیے، ایک لیول پر ہونا چاہیے. یہ رکوع کی کیفیت ہے. اور بھی روایتیں اس میں آئی ہیں اس باب میں، میں یعنی اختصار سے کام لے رہا ہوں. رکوع اور اس کے بعد کا قیام، سجدہ اور سجدے کے بعد کا بیٹھنا، یہ سب برابر ہونا چاہیے. براء ابن عازب رضی اللہ عنہ، یہ حدیث جو میں نے ذکر کی ہے یہ ابو داؤد ترمذی نسائی ابن ماجہ وغیرہ میں ہے اور غالباً بخاری میں بھی ہے. براء ابن عازب رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کان رکوع النبی صلی اللہ علیہ وسلم وسجودہ واذا رفع راسه من الرکوع وبین السجدتین قریبا من السواء. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا رکوع، رکوع کے بعد کھڑا ہونا، سجدہ، سجدے کے بعد بیٹھنا، یہ سب کے سب برابر تھے، یعنی سب کے لیے برابر ٹائم لگتا تھا. تو اسے معلوم ہے کہ چاروں کیا ہونا چاہیے، ٹائم کے اعتبار سے برابر ہونا چاہیے. یہ بخاری اور مسلم میں حدیث موجود ہے. رکوع میں کم سے کم کتنا ہونا چاہیے، کتنی دیر رکنا چاہیے؟ سعدی اپنے والد سے اور وہ اپنے چچا سے روایت کرتے ہیں کہ رمقت النبی فی صلاتہ فکان یتمکن فی رکوعہ وسجودہ قدر ما یقول سبحان اللہ وبحمدہ ثلاثاً. میں نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو غور سے دیکھا نماز میں، تو آپ اپنے رکوع میں اور سجدے میں اتنی دیر رہتے تھے جتنی دیر میں ایک انسان سبحان اللہ وبحمدہ تین مرتبہ کہہ سکتا ہے. تین مرتبہ سبحان اللہ وبحمدہ کہہ لے، اتنی دیر رکوع اور سجدے میں آپ رہتے تھے. یہ ابو داؤد کی روایت ہے اور یہ صحیح روایت ہے. کیا پڑھتے تھے وہ آگے ہم دیکھیں گے، لیکن اس حدیث سے معلوم ہوتا ہے کہ اتنی دیر رہتے تھے. اب بتائیے، اس سے ایک بات یہ ثابت ہوتی ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم رکوع اور سجدے میں تسبیح جو کرتے تھے وہ سرن کہتے تھے. بعض لوگوں نے کہا تم لوگ بہت حدیث کرتے ہو، تم لوگ حدیث بولتے ہو، یہ بتاؤ کہ رکوع میں آہستہ ذکر کرنا چاہیے زور سے، دلیل بتاؤ. یہ کیا دلیل آپ بتائیے، اگر سننے آتا کیا پڑھ رہے ہیں تو کہتے کہ رکوع اور سجدے میں اتنی اتنی بار یہ پڑھتے، ہے کہ نہیں؟ لیکن یہاں کیا کہہ رہے ہیں، ایک دوسرا ذکر کر رہے ہیں کہ اتنا ٹائم آپ کو لگتا تھا، میں نے اتنا پڑھ کے دیکھا تو اتنا، یعنی ٹائم آپ کو لگتا تھا کہ ایک آدمی یہ پڑھ لے سبحان اللہ وبحمدہ تین بار پڑھے، اتنا آپ کا رکوع اور سجدے کا ٹائم ہوتا تھا. تو واقعی اگر زور سے ذکر ہوتا تو کوئی اور ذکر کرنے کی بجائے وہی ذکر بتاتے کہ اتنی مرتبہ یہ پڑھتے تھے. تو اس سے یہ معلوم ہوا کہ یہ اذکار جو رکوع اور سجدے کے آپ کے تھے یہ سرن تھے، لہذا جس نے سنا نہیں اس نے اس طرح سے بتایا، اور جس کو آپ نے سکھایا کہیں سے معلوم ہوا اس نے اگزیکٹلی ذکر بیان کیا. سمجھ میں آ رہا ہے؟ اس کو کہتے ہیں حدیث کو سمجھنا. جس کو نہیں سمجھتا ہے اس کو اللہ سمجھنے کی توفیق دے. رکوع میں اور سجدے میں نگاہ کہاں ہونا چاہیے؟ رکوع میں بعض لوگ کہتے ہیں کہ اپنے پاؤں پر نگاہ رکھیں. سوال پیدا ہوتا ہے کہ کون سے پاؤں پر، دائیں کے بائیں؟ اور دایاں بولے یا بایاں بولے، دونوں بولے تو آپ بتائیے، دونوں تو بہت مشکل ہے. دونوں کو کیسا دیکھے گا ایک ساتھ؟ اللہ نے دو آنکھ دی ہیں لیکن ایک چیز دیکھنے کے لیے، آنکھ اللہ نے دی ہے. ایک آدمی کہے کہ دونوں پنکھوں کو ایک پنکھا، یہ بھی یہ دونوں کو دیکھو، دیکھے گا؟ اس کے بس میں نہیں ہے بھائی،
ये कुछ जानवरों में होता है, कैमेलियन वगैरह में चीज़ होती है, इसमें नहीं है, ये इंसान नहीं कर सकता है। तो एक वक्त में आदमी एक चीज़ को देख सकता है। तो रुकू और सद्दे में कहाँ देखें, सराहतन हदीस नहीं है। हज़रत आयशा की रिवायत से मालूम होता है कि पूरी नमाज में आपकी निगाह कहाँ थी, सद्दे की जगह पर। इसीलिए उलमा ने कहा रुकू में भी कहाँ देखे, सद्दे की जगह पर, और सद्दे में भी कहाँ देखे, सद्दे की जगह पर। सद्दे में तो सद्दे की जगह पर कहाँ देखे, बाहर देखेगा। बाद वो कहते हैं नाक पे देखे, अगर लंबा सद्दा कर लिया उठने के बाद उसकी आंख वापस सीधा करने में थोड़ी मेहनत लगेगी, है कि आप करके देखिए घर पे जाके, सद्दे में नहीं। उसके अलावा आप अपनी नाक को देखें। बाद वो एक्सरसाइज के लिए बताते हैं तो उस हद तक ठीक है वो, लेकिन लंबा रुकू और सद्दा अगर आदमी करता है सद्दे में नाक पे देखे तो ये यानी इसकी कोई दलील नहीं है कि नाक को देखे अपनी, इसकी कोई दलील नहीं है। सद्दे की जगह पर आदमी निगाह रखे, सद्दे में आंख बंद करना भी साबित नहीं है। दोनों हाथों का घुटनों से यानी अब आदमी रुकू से आदमी खड़ा हो तो क्या करे, और आदमी जो है रुकू से सद्दे में जाता है तो कैसे जाए। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं इदा सजद अहदुकुम फलयदा यदैहि क़ब्ल रुकबतैही, तुम में से जब कोई आदमी सद्दे में जाए तो अपने दोनों हाथ जमीन पर घुटनों से पहले टिकाए, वला यबरुक बुरुकल बईर, और ऊंट की तरह जमीन पर न गिरे। तो इस हदीस को इमाम अबू दाऊद और नसई ने रिवायत किया है। इससे मालूम होता है कि कोई आदमी सद्दे में जाए रुकू के बाद तो अपने दोनों हाथों को घुटनों से पहले जमीन पर टिकाए। नाफे अब्दुल्लाह इब्ने उमर रदियल्लाहु अन्हु के बारे में कहते हैं अन्नहु काना यदौ यदैहि क़ब्ल रुकबतैही, कि अब्दुल्लाह इब्ने उमर अपने दोनों हाथों को घुटनों से पहले जमीन पर टिकाते थे। वक़ाल काना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यफ़अलु ज़ालिक, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी ऐसा ही करते थे। मालूम हुआ कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अमल भी यही था कि सद्दे में जाते वक्त में अपने दोनों हाथों को जमीन पर घुटने से पहले टिकाएं। इस हदीस को इब्ने खुज़ैमा ने रिवायत किया है, और इसी तरह से यानी बुखारी ने भी बग़ैर सनद के तालीकन इसको सही बुखारी में ज़िक्र किया है, और ये सही रिवायत है। सजदा किन आज़ा पर करना चाहिए, यानी सद्दे में कौन कौन से हिस्से ज़मीन पर टिकना चाहिए। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं उमिर तो अन असजुदा अला सबअति अज़म, मुझको सात हड्डियों पर सजदा करने का हुक्म दिया गया है। अलल जबहती, पेशानी पर। वह अशारा बियदिही अला अनफिही, और आपने अपनी उंगली से नाक पर हाथ रख के इशारा किया। पेशानी पर आपने जबान से कहा और हाथ से अपनी नाक पर उंगली रखी आपने, तो ये कहा कि यानी पेशानी भी है और उसके ताबे क्या हैं, नाक भी है। कौल भी लेंगे नबी का, अमल भी लेंगे। वलयदैनी व रुकबतैनी व अतराफिल क़दमैन, और दोनों हाथ और दोनों घुटने और इसी तरह से दोनों पाँव की उंगलियाँ। व अतराफिल क़दमैन वला नकफ़ तस्तियाब व शारा, और हम अपने न कपड़ों को समेटते हैं नमाज में और न बालों को समेटते हैं। तो इससे बात मालूम हुई कि पेशानी, नाक, दोनों हाथ, हथेलियाँ और दोनों घुटने और पाँव के पंजे, उंगलियाँ, इन सब का ज़मीन पर सद्दे में टिकना ज़रूरी है। ये बुखारी और मुस्लिम की हदीस है। देखिए हमारे नबी ने कितना तफसील से हमको बताया कैसे नमाज पढ़ना। सजदों में कोई आदमी कहेगा हाथ है तो फिर कोहनियां टिकाएं कि नहीं टिकाएं, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं इदा सजदता फदा कफ़ैका वरफा मिरफ़क़ैक, जब तू सजदा करे तो अपनी हथेलियां जमीन पर रख और अपनी कोहनियों को उठा ले। इस हदीस को इमाम मुस्लिम ने रिवायत किया है। इससे मालूम होता है कि सजदे में कोहनियाँ ज़मीन पर नहीं टिकाना चाहिए। बाज़ लोग ये कहते हैं कि औरतें जब नमाज पढ़ें तो अपनी कोहनियाँ ज़मीन पर टिकाएं पूरा ऐसे ज़मीन पर, इससे मना किया गया है। हदीस में है कि कुत्ते की तरह अपने हाथों को ज़मीन पर न बिछाए, कोहनियों को उठा लेना चाहिए। और ये मर्दों को या औरतों को किसी एक को नहीं कहा गया है, सबको कहा गया है। तो इससे मालूम होता है कि नमाज में हथेलियाँ ज़मीन पर टिकाएँ लेकिन कोहनियाँ ज़मीन से, कोहनी किसको बोलते हैं, इसको कोहनी बोलते हैं, ये कोहनी है, तो कोहनियों को
زمین سے اٹھا لینا چاہیے, یہ مسلم کی حدیث ہے. سجدے میں کیا کرے؟ علقمہ ابن وائل اپنے والد سے روایت کرتے ہیں, کہتے ہیں کہ ان النبی صلی اللہ علیہ وسلم کان اذا سجد ضم اصابعہ, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب سجدہ کرتے اپنی انگلیوں کو سمیٹ لیتے, اپنی انگلیوں کو سمیٹ لیتے. معلوم ہوا کہ سجدے میں انگلیوں کو کیا کرنا چاہیے؟ سمیٹ لینا چاہیے. انگلیاں پھیلا کے سجدہ نہیں کرنا چاہیے. سجدے میں زمین پر ہاتھ رکھ رہے ہیں آپ, انگلیاں جوڑ دیں, سمیٹ لیں. اس کو ابن خزیمہ, ابن حبان اور حاکم نے روایت کیا اور صحیح روایت ہے. اسی طرح سے سجدے میں اپنے بازوؤں کو اپنے پہلو سے جدا رکھنا چاہیے, اپنے سینے سے, اپنی کمر سے اپنے بازوؤں کو الگ رکھنا چاہیے. عبداللہ ابن مالک ابن بحینہ کہتے ہیں ان النبی صلی اللہ علیہ وسلم کان اذا صلی فرج بین یدیہ حتی یبدو بیاض ابطیہ, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب سجدہ کرتے اپنے دونوں ہاتھوں کو پھیلا دیتے یہاں تک کہ آپ کی بغل ہم کو دکھائی دیتی ہے. بغل, اس کو بغل کہتے ہیں. آپ چادر اوڑھ لیا کرتے تھے کبھی کبھی, تو پیچھے سے ہم کو آپ کی سجدے میں بغل جو حصہ ہے یہ دکھائی دیتا تھا, یعنی اتنا ہاتھ آپ پھیلاتے تھے. یوں نہ ایک دم پھیلا کے ایک دم اس طرح سے سجدہ کرنا یہ ثابت نہیں ہے, بلکہ سجدے میں کیا کریں؟ ہاتھ پھیلا کے کریں. یہ بھی نہیں کہ دائیں کو بھی دھکا دے دیا, بائیں کو بھی دھکا دے دیا, چل ہٹ یہاں سے, میرا سجدے کا ٹائم آ گیا ہے. تو وہ نماز کے بعد کہے گا آپ تیرا جنازے کی نماز کا ٹائم آ گیا ہے. آپ نماز پڑھیں اپنی ٹیریٹری میں پڑھیں, دوسرے کی ٹیریٹری میں آپ مت جاؤں. ایسی نماز آدمی نہ پڑھے کہ دوسروں کو تکلیف دے. اس کی اکیلے کی جو ہے نماز اپنے لیے ثواب اور دوسروں کے لیے عذاب بن جائے, ایسا نہیں ہونا چاہیے. تو بازوں کو الگ رکھے, لیکن اتنا نہیں کہ کسی کو جو ہے کان کو لگ رہا ہے, کسی کی جو ہے کمر پہ لگ رہا ہے اس کا ہاتھ, اور کیا تو بولے بھائی نماز ہے پڑھنا ہے پڑھو نہیں تو جاؤ, ایسا نہیں ہونا چاہیے. آدمی تھوڑا سا اتنا بھی نہیں پھیلے کہ یعنی دوسروں کو تکلیف ہو, اتنا بھی نہیں سمٹے کہ حدیث کے خلاف ہو. سمجھداری سے عمل کرنا, ایک دم جہالت کے ساتھ عمل نہیں کرنا چاہیے. سمجھداری کے ساتھ آدمی عمل کرے, وقار کے ساتھ عمل کرے, سب کو لے کے چلے, سنت بھی ادا ہو جائے, کسی کا دل بھی نہیں ٹوٹے اور اپنے دانت ہڈی وغیرہ بھی نہیں ٹوٹے, ایسا عمل آدمی کرے. تو اس حدیث سے, یہ بخاری مسلم کی حدیث ہے, بخاری مسلم کی حدیث ہے. ہاتھوں کا سجدے میں اپنی ہتھیلیوں کو کہاں رکھے؟ کان کے پاس بھی رکھ سکتا ہے, یعنی دونوں ہاتھوں کے بیچ میں سجدہ کرنا, یا ہاتھوں کو سجدے میں کندھے کے برابر بھی رکھ سکتا ہے. ابو حمید ساعدی کی حدیث میں ہے, کہتے ان نبی صلی اللہ علیہ وسلم کان اذا سجد امکن انفہ وجبہتہ من الارض, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب سجدہ کرتے تو اپنی ناک اور اپنی پیشانی زمین پر ٹکاتے, اور ونحا یدیہ عن جنبیہ ووضع کفیہ حذو منکبیہ, اپنے یعنی ہاتھوں کو اپنے پہلو سے جدا رکھتے ہیں اور اپنے دونوں ہاتھ کو ہتھیلیوں کو ووضع کفیہ حذو منکبیہ اپنے کندھوں کے برابر رکھتے تھے, یعنی ایسا سجدہ کرے کہ دونوں ہاتھیں کندھوں کے برابر نیچے پرپینڈیکولر اس طرح سے ہو جائے, یعنی عمودی طور پر اس طرح سے ہو جائے. یہ ترمذی کی روایت ہے اور صحیح ہے. اسی طرح سے وائل ابن حجر رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ انہ رأى النبی صلی اللہ علیہ وسلم رفع یدیہ حین دخل فی الصلاۃ کبر, نماز میں داخل ہوتے وقت میں آپ نے تکبیر کہی اور ہاتھ اٹھائے, فحمام حیال اذنی کان تک بتایا حمام نے, ثم التحف بثوبہ پھر آپ نے کپڑا اپنا لپیٹ لیا, ثم وضع یدہ الیمنا علی الیسرا پھر اپنا دایاں ہاتھ بائیں پر باندھا, فلما اراد ان یرکع اخرج یدیہ من الثوب آپ نے جب رکوع کا ارادہ کیا تو دونوں ہاتھ باہر نکالے, ثم رفعہما ثم کبر پھر ہاتھ اٹھا کر آپ نے رفع الیدین کیا, فرکع پھر رکوع کیا, تکبیر کہہ کے آپ نے رکوع کیا, فلما قال سمی اللہ لمن حمدہ رفع یدیہ جب سمی اللہ لمن حمدہ کہا رفع الیدین کیا, فلما سجد سجد بین کفیہ جب آپ نے سجدہ کیا تو دونوں ہتھیلیوں کے بیچ میں سر رکھا, سجدہ آپ کا دونوں کے بیچ میں تھا. یہ روایت مسلم کی ہے. معلوم ہوا کہ دونوں ہاتھوں کے بیچ میں سر رکھنا بھی سجدے میں سنت ہے, ایسا بھی چلے گا ویسا بھی کرے گا. اب
पांव की उंगलियां कैसी हों। सद्दे में अबू हुमैद साइदी कहते हैं अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नमाज जिक्र की और कहा फ़ाइदा सजदा वदा यदैहि गैर मुफ्तरिशिन वला काबिदहिमा। जब अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सजदा किया तो गैर मुफ्तरिशिन वला काबिदहिमा, अपने हाथों को ना अपने फैलाया ना उनको बिल्कुल समेटा। वस्तक़बला बि अतराफ़ असाबी रिजलैहि अल-क़िबला, अपने पाँव की उंगलियों से आपने क़िबला रुख किया। यानी आपके पाँव की उंगलियां सजदे में कैसी थीं कि सारी पाँव की उंगलियां क़िबले की तरफ फेस करती थी। यानी पाँव ऐसे नहीं होना चाहिए बल्कि ऐसा होना चाहिए, समझ में आ रहा है। अपने कदम को ऐसा रखना चाहिए, एड़ियां खड़े करके, कदमों को खड़े करके एड़ियां ऊपर हों और पाँव की उंगलियां क़िबले की तरफ होना चाहिए। तो ये बुखारी की रिवायत है। इसी तरह से सजदे में एड़ियों को जोड़ने की भी हदीस मिलती है। एक रिवायत है जिसमें हज़रत आयशा फरमाती हैं और अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला से भी ये रिवायत है, फ़कत रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लैलतन मिन अल-फिराश फ़ल्तमस्तु, कि एक रात मैंने अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नहीं पाया रात में बिस्तर में, तो मैंने तलाश किया। फ़वक़अत यदी अला बतनि क़दमैही वा हुवा फ़िल मस्जिदी वा हुमा मंसूबतान, तो मैंने आपको देखा तो आपके कदमों पर मेरा हाथ पड़ा, तो आपके कदम कैसे थे, आप मस्जिद में थे और आपके दोनों कदम खड़े थे। और एक रिवायत में है, ये रिवायत है मुस्लिम की, इब्ने खुज़ैमा की रिवायत में है कि फ़वजदतुहु साजिदन रासन अक़िबैही, कि मैंने आपको देखा कि आप सजदे में थे और आपकी एड़ियां जुड़ी हुई थीं, सजदे में आपकी एड़ियां जुड़ी हुई थीं। ये इब्ने खुज़ैमा, इब्ने हिब्बान, हाकिम और बैहक़ी की रिवायत है। इससे मालूम हुआ कि सजदे में एड़ियां खड़ी करना चाहिए और एड़ियां जुड़ी हुई होना चाहिए। सजदों के दरमियान कैसा बैठे, पहले सजदे से उठ के बैठे तो कैसे बैठे। अबू हुमैद साइदी की रिवायत में है वह यफ्तहु असाबिअ रिजलैहि इदा सजद, जब आप सजदा करते तो अपने पाँव की उंगलियां फैलाते, कदमों यानी पाँव की उंगलियां फैलाते। ثم يقول الله اكبر ويرفع, फिर अल्लाह अकबर कह के आप उठते। ويثني رجله اليسرى فيقعد عليها, अपना बायां पांव बिछाते और उस पर बैठ जाते। ثم يصنع في الاخرى مثل ذلك, फिर दूसरे में भी इसी तरह से करते हैं। तो मालूम हुआ कि सजदे से उठकर कैसे बैठना चाहिए, बायां पांव बिछाकर उस पर बैठना चाहिए, ये सुन्नत है। ये अबू दाऊद की रिवायत है, इसके अलावा भी रिवायतें सिलसिले में आई हैं, ये एक रिवायत आपके लिए काफ़ी है। बाँ पांव बिछा के आप उस पर बैठें और सीधा पांव उस कदम उसको खड़ा करें। रुकू और सुजूद, और रुकू और सद्दे से उठकर उनके दरमियान जो भी असकार हैं ये क्या हैं। हुदैफा रदी अल्लाह तआला कहते हैं सल्लैतु मअन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अदात अलैला, एक रात मैंने अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ नमाज पढ़ी। तो कहते हैं कि सुम्म रका फजअल यकूल सुभान रब्बियल अज़ीम, तो आपने रुकू किया और आप रुकू में सुभान रब्बियल अज़ीम कहते रहे। फकान रुकूहु नहवम मिन क़ियामिही, आपका रुकू आपके क़ियाम ही की तरह था, जैसे क़ियाम लंबा था रुकू भी आम रुकूओं से लंबा था। ثم قال سمع الله لمن حمده, फिर आपने سمع الله لمن حمده कहा। ثم قام طويلا قريبا مما ركع, फिर जितना आपने रुकू किया आपने क़ियाम भी ऐसा ही लंबा किया रुकू से खड़े होकर। ثم سجد, फिर आपने सजदा किया। فقال سبحان ربي الأعلى, आप सजदे में سبحان ربي الأعلى कहते रहे। فكان سجوده قريبا من قيامه, आपका सजदा आपके क़ियाम की तरह लंबा था। और एक रिवायत में है فقال سمع الله لمن حمده ربنا لك الحمد, سمع الله لمن حمده के بعد میں آپ نے کیا کہا ربنا لك الحمد, اس کو امام مسلم نے روایت کیا ہے۔ اس حدیث سے معلوم ہوا کہ رکوع میں سبحان ربی العظیم اور سجدے میں کیا کہنا چاہیے سبحان ربی الاعلی, اس کے علاوہ بھی اذکار آئے ہیں۔ رکوع اور سجدے میں قرآن نہیں پڑھنا چاہیے۔ علی بن ابی طالب رضی اللہ عنہ کہتے ہیں نهاني رسول الله صلى الله عليه وسلم عن القراءة في الركوع والسجود ولا اقول نهاكم, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے رکوع اور سجدے میں قرآن پڑھنے سے منع کیا ہے, میں یہ نہیں کہتا کہ تم کو منع کیا ہے, مجھ کو منع کیا ہے, مطلب یہ نہیں کہ تم کرو, مطلب یہ کہ مجھ کو منع کیا
मैं जैसा है वैसा बता रहा हूँ। मालूम हुआ कि एक उम्मती के लिए अगर यह एक अमल गलत है तो बाकी सबके लिए भी क्या है, गलत है। वरना ऐसा हो जाएगा कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में जिनको जो हुक्म दिए वो उनके लिए थे, बाद वालों के लिए नहीं है। शराब मत पियो, वो उनके लिए था, आज जुम बराबर जुम शराब भी चलेगा है ही। ऐसा है जो उनको कहा वो बाकी उम्मत के लिए भी है, वो मुसलमानों के लिए उस ज़माने में जो मुसलमान थे जो हुक्म हैं बाद के दौर के लिए भी वो हैं। ये मुस्लिम की रिवायत है। जब इमाम समी अल्लाह लिमन हमीदा कहे तो मुक्तदी क्या कहे? अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, इदा قال الامام سمع الله لمن حمده فقولوا اللهم ربنا لك الحمد। जब इमाम سمع الله لمن حمده कहे तो तुम कहो اللهم ربنا لك الحمد فانه من وافق قوله قول الملائكه غفر له ما تقدم من ذنبه। के जो जिसका कौल फरिश्तों के कौल से जुड़ जाता है, मुआफिक हो जाता है, उसके पिछले गुनाह माफ हो जाते हैं। इमाम के बाद रब्बना लकल हम्द के चार तरीके हदीस में आए हैं। रब्बना लकल हम्द, रब्बना वलकल हम्द, अल्लाहुम्मा रब्बना लकल हम्द, अल्लाहुम्मा रब्बना वलकल हम्द, चारों बुखारी में है। चारों तरीके में से जो चाहे आदमी कह सकता है। ये बुखारी और मुस्लिम की हदीस है। इसी तरह से एक हदीस में हुदैफा रदी अल्लाह तआला कहते हैं, अन्न नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कान यकूलु बैन सजदतैन रब्बि अग़फिर ली। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दो सजदों के बीच में कहते थे रब्बि अग़फिर ली रब्बि अग़फिर ली। तो दो सजदों के बीच में ये जिक्र है। क्या जिक्र है? रब्बि अग़फिर ली कितनी मरतबा बोलना? दो बार। कोई आदमी तीन बार ना करे, दो ही सुन्नत से साबित है। अगर किसी हदीस में हो तो किया जा सकता है, लेकिन नहीं साबित है। यह अबू दाऊद नसई इब्न माजा की रिवायत है और सही है। दो सजदों के बाद जब दो सजदे कर ले तो फिर उठने के वक्त में क्या है? जब आदमी दूसरा सजदा करे और अब उसको उठना है यानी दूसरी रकत के लिए, तो वो दो सजदों के बाद बैठेगा सुकून से और उसके बाद उठेगा। इसको जलसे इस्तिराहत कहते हैं। मालिक इब्न हुवैरिथ अल्लैसी कहते हैं, अन्नहु रअ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम युसल्ली फइदा काना फी वित्र मिन सलातिही लम यनहद हत्ता यस्तवी काइदन। कि उन्होंने अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखा कि जब आप नमाज के वित्र में होते, वित्र मिन सलातिही, अपनी नमाज की उस रकात में होते जो वित्र है, यानी पहली रकात के बाद आप खड़े हो रहे हैं, फिर इसी तरह से दूसरी रकत के बाद अतिया से जब तीसरी रकत के लिए खड़े हो रहे हैं, यानी चौथी रकत के लिए खड़े हो रहे हैं तीसरी के बाद से, तो जब उस रकत में आप होते थे जिसके लिए क़याम के लिए उठा जाता है, तो ऐसे वक्त में आप क्या करते? यानी दूसरी रकत के लिए उठ रहे हैं या इसी तरह से चौथी रकत के लिए उठ रहे हैं। कहते हैं ये लम यनहब हत्ता यस्तवी काइदन। तो आप बैठ कर उठते थे, आप खड़े नहीं होते थे जब तक कि ठीक से बैठ न जाएं। आप देखिए पहली रकत में आदमी रुकू सजदा किया, अब उसको उठना है, बैठ के उठे। फिर उसके बाद रुकू सजदा किया, अत्तयात में तो बैठना ही बैठना है, बैठ के उठने का कोई मतलब नहीं पैदा होता है। फिर अत्तयात से खड़ा हुआ, अब रुकू सजदा किया, अब खड़ा होना है उसको, तो अब बैठ के उठेगा। फिर उसके बाद चौथी रकत है, अब बैठना ही बैठना है, उठना तो है ही नहीं, अभी सलाम है अभी। तो जिन रकात में उठता है आदमी उनमें कैसा उठेगा? बैठ के उठेगा। तो ये बुखारी की हदीस से साबित होता है। तो आगे आइए यहां और कितना आगे है भाई। उठते वक्त में आदमी जमीन पर टेक लगा के उठना ये सुन्नत है। यानी जब आदमी नमाज में उठेगा कयाम के लिए तो जमीन पर टेक लगा के आदमी उठे। अबू किलाबा कहते हैं, जा अना मालिक इब्न अल हुवैरिस फसल्ला बिना फी मस्जिदिना। मालिक इब्ने हुवैरिस हमारे यहाँ आए तो हमारी मस्जिद में उन्होंने नमाज पढ़ी। फ़काला इन्नी ला उसल्ली बिकुम वमा उरीदु सलाह। मैं देखो अब तुमको नमाज पढ़ाता हूँ और मेरा मकसद नमाज का नहीं है, फी नफ्सी ही नमाज मकसूद नहीं है, वलाकिन उरीदु अन उरियकुम कैफ रअयतु नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम युसल्ली। लेकिन मैं तुमको दिखाना चाहता हूँ कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कैसे नमाज पढ़ते थे। قال ایوب راوی کہتے ہیں ایوب فقلت لابی قلابہ وکیف کان صلاته یعنی مالک ابن حویرث کی نماز کیسی تھی؟ قال مثل صلاۃ شیخنا ھذا
यानी अम्र इब्न सलमा। कहते हैं हमारे हजरत हैं, ये जो बुजुर्ग हैं हमारे, कौन? अम्र इब्न सलमा, इनकी तरह उनकी नमाज थी। तो अम्र इब्न सलमा कौन हैं? सहाबी हैं। काल अय्यूब, अय्यूब रावी कहते हैं, वकान ذلك الشيخ يتم التكبير, ये शेख कामिल तकबीर कहते थे, अच्छी तरह तकबीर नमाज में जहाँ जहाँ बराबर कहते थे। وإذا رفع رأسه عن السجدة الثانية, जब ये दूसरे सज्दे से अपना सर उठाते, جلس واعتمد على الأرض ثم قام, जब दूसरे सज्दे से सर उठाते, बैठते और ज़मीन पर हाथ टेक कर उठते थे। इसको इमाम अल-बुखारी ने रिवायत किया है। तो मालूम हुआ कि दूसरे सज्दे से जब आदमी उठता है तो ज़मीन पर अच्छी तरह से बैठे और टेक लगा के उठे, ये सुन्नत है। ये क्या है? सुन्नत है। ये बूढ़ों की सुन्नत नहीं है, सबकी सुन्नत है। अजरक इब्न कैस कहते हैं, रईत इब्न उमर, मैंने अब्दुल्लाह इब्न उमर को देखा, इदा, अब्दुल्लाह इब्न उमर सहाबी हैं, इदा काम मिन रकअतैन इतमद अलल अर्द बियदैही, जब वो दो रकअतों से उठते तो अपने दोनों हाथों को ज़मीन पर टेक लगा के उठते। फ़कुल्तु लिवलदिहि वलिजुलसाइहि, मैंने उनके बेटे से पूछा या उनके साथ वालों से पूछा, लअल्लहु यफ़अलु हाज़ा मिनल किब्र, शायद ये बुढ़ापे की वजह से ऐसा टेक लगा के उठते हैं। क़ाला ला, लोगों ने क्या कहा? क़ालू ला, लोगों ने कहा ऐसा नहीं है, बुढ़ापे की वजह से नहीं, लाकिन हादा यकून, वलाकिन हादा यकून, अमल ऐसे ही है ये, ये इनका अमल बुढ़ापे की वजह से नहीं है कि टेक लगा के उठ रहे हैं, ऐसा ही अमल करना चाहिए, यानी ये अमल ऐसा ही है कि टेक लगा के उठना चाहिए। इसे, इसको इमाम अल-बैहक़ी ने अल-कुबरा में रिवायत किया है और इसकी सनद जईद है। इसी तरह से अज़रक इब्न क़ैस की रिवायत है, कहते हैं, रअयतु इब्न उमर युजिनु फिस्सलाह, मैंने इब्न उमर को देखा कि वह नमाज में आटा गूंदने जैसा अमल करते थे, यातमिदु अला यदैहि इदा काम, जब खड़े होते थे तो ज़मीन पर टेक लगा के उठते थे। फ़कुल्तु लहू, मैंने उनसे पूछा और तो कहा कि रअयतु रसूलल्लाहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यफ़अलुहु, मैंने अब्दुल्लाह इब्न उमर से पूछा कि ऐसा आप क्यों करते हो, तो उन्होंने कहा कि मैंने अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी ऐसा करते देखा है। मालूम हुआ कि क्या है? ये सुन्नत है। इसको अबू इसहाक अल-हर्बी ने गरीबुल हदीफ में रिवायत किया है और इसकी सनद हसन है। इससे मालूम हुआ कि ज़मीन पर टेक लगा के ही उठना चाहिए, ये क्या है? ये सुन्नत है। आइए देखते हैं कि दूसरी रकत के बाद या इसी तरह से आखिरी रकत में तशाहुद कैसे होता है, उसमें कैसा बैठना चाहिए, क्या पढ़ना चाहिए। अब नमाज ख़त्म होने आई, बाद लोगों ने ख़त्म होती कि नहीं इनकी नमाज, तशाहुद में कैसे बैठना चाहिए और इशारा कैसे करना चाहिए। अब्दुल्लाह इब्न ज़ुबैर कहते हैं, अन्न रसूलल्लाहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम काना इदा क़ाअदा फ़ि तशाहुद वदा कफ़हु अल-युस्रा अला फ़क़्दिही अल-युस्रा, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब तशाहुद में, अत्तहियात जिसको हम बोलते हैं उसको तशाहुद कहा जाता है, तशाहुद में जब बैठते तो अपना बायां कफ़, हथेली, बाईं रान पर रखते हैं और अपना यानि वदा कफ अल युसरा अला फ़क़्दिही अल युसरा व अशारा बिस्सबाबा, और क्या करते? सीधे हाथ से सबाबा से इशारा करते हैं। ला युजावज़ु बसरहु इशारतहु, आपकी निगाह इशारे से आगे नहीं बढ़ती थी, आपकी निगाह इशारे से आगे नहीं बढ़ती थी। मालूम हुआ अत्तहियात में निगाह कहाँ रखना चाहिए? इशारे पर, इशारे पर। इसको इमाम अन्नसाई ने रिवायत किया है। इसी तरह से अब्दुल्लाह इब्न उमर रदी अल्लाह तआला की रिवायत है कि काना अन्न रसूलल्लाहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम काना इदा क़ाअदा फ़ि तशाहुद, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब तशाहुद में बैठते, वदा यदा अल-युस्रा अला रुकबतिही अल-युस्रा, आप अपना सीधा हाथ अपने सीधे घुटने पर रखते, और वदा यदा अल-युम्ना अला रुकबतिही अल-युम्ना, आप अपना बाएं हाथ बाएं पर रखते और सीधा हाथ, युमना सीधा हाथ अपने सीधे घुटने पर रखते। युसरा बाएं को कहते हैं और युमना दाएं को कहते हैं, दायां सीधे को कहते हैं और बायां उल्टे को बोलते हैं।
बालों का दायां बायां उसमें भी समझ में नहीं आता कि दायां बायां दोनों एक जैसा दिखाई देता है, तो दायां कौन है और बायां कौन सा है? तो दायां वो है जो सीधा होता है और बायां जो बुरे काम है, पेशाब पाखाना सफाई वगैरह बुरा करते हैं हम, वो कौन सा है? बायां। बा से शुरू होता है वो, याद रखिए इसको, ब से ये शुरू होता है। तो जो भी बुराई गंदगी है सफाई के लिए ये इस्तेमाल होता है बायां, और दायां दीन का काम है, खाना खाना सब दीन के काम दाएं से करते हैं। तो द ब याद रखो अब इसको, अब कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। तो कहते हैं कि अपना दायां हाथ दाएं यानी घुटने पर और बायां बाएं घुटने पर रखते थे। वाकद सलासतन व खमसीन, और तिरपन का आकद बनाते थे, तिरपन का आदत बनाते थे। वह अशारा भी सब्बावा, तिरपन का आदत दुलमा ने कहा कैसे होता है? ऐसा हाथ उंगलियां बंद करना और ये जो है इस तरह से यहां उंगली रखना, अंगूठा ये इशारे की उंगली, इल्जाम लगाने की जो उंगली होती है, इसने मारा ये उंगली है सब्बावा। सब्बावा उसको बोलते इसीलिए इल्जाम लगाने वाली उंगली, सब कहते हैं इशारा, गाली देना, बुरा कहना, इल्जाम लगाना, तो इल्जाम लगाने की उंगली ये तो इसने किया। तो इस तरह से सब्बाबा में नीचे इस तरह से उंगली रखना, सब्बाबा की जड़ में उंगली रखने को कहते हैं तिरपन का आकद बनाया इसने इस तरह से। ये मुस्लिम की रिवायत है। इसमें और भी सूरतें आई, इससे एक बात ये भी मालूम हुई कि घुटने पर हाथ रखना गलत नहीं है। बाद लोग बोलते घुटने पर अगर हाथ रखा तो याद पे कयामत की उंगली काट देंगे उसकी। क्यों काटेंगे भाई? यानी घुटने पर हाथ रखना खुद हदीस में आया है, ऐसा किसी सही हदीस में नहीं है कि ऐसा हाथ कोई रखता है अगर घुटने पे तो उसकी उंगलियां कट। तो लोग बोलते हैं कि भाई पीछे कटर है यहाँ पे, एकदम कट होने वाला है एकदम। और एक सूरत इस बारे में आई है, अब्दुल्लाह इब्न जुबैर की रिवायत है, कहते हैं कान रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इदा قعد يدعو وضع يده اليمنى على فخذه اليمنى। जब अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बैठते दुआ में यानी अत्तहियात में, अत्तहियात पूरा का पूरा दुआ है, तो क्या करते थे? अपना दायां हाथ अपनी दाएं रान पर रखते थे, ये भी चलेगा दाएं रान पर। वयदहुल युसरा अला फखिदिल युसरा, और बायां हाथ बाईं रान पर रखते थे। व अशारा बिइस्बिही अस्सबाबा, और इशारा करते थे अपनी इस सब्बाबा से। ये हमको कलमे की उंगली बोलते हैं इसको, लोग शहादत की उंगली बोलते हैं इसको, शहादत की उंगली मालूम नहीं, गवाही देता इसलिए कहते हैं या उंगली कटा के शहीद में शामिल हुआ इसलिए कहते हैं, मालूम नहीं कौन सा है, इसको सब्बाबा कहते हैं। और ववदा इबहामहु अला इस्बिही अलवुस्ता, और अपना अंगूठा अपनी बीच की उंगली पर रखते थे, इबहाम अपनी बीच की उंगली पर रखते थे। वयुल्की मुकफ्फहु अलयुस्रा रुकबतहु, और अपनी यानी ये जो बाई हथेली है उसको अपने बाएं घुटने पर रखते थे, यानी इस तरह से आप हाथ रखते थे। तो ये भी कैफियत मालूम हुई कि बीच की उंगली पर रखना और इशारा करना। देखिए यहाँ पर बैठते ही इशारा मिल रहा है, अशहदु ला इलाह इल्लल्लाह, ये हमको नहीं मिल रहा है। आप किसी भी आलिम से पूछिए ला पे उंगली उठाकर इल्लल्लाह पे रखने की क्या दलील है, तो इसकी मेरे इल्म में अब तक के पूछने के बावजूद कोई दलील मिली नहीं, और जिन्होंने भी पूछा उनको भी मिली नहीं, उनको भी सवाल देंगे भेजे इसके दलील लेके आओ, हम दलील बाद में देंगे पहले इसकी लाओ, यानी आपके पास नहीं है, हमको काम पे लगा रहे आप। ला पे उठा के इल्लल्लाह पे रखने की दलील दो, सिंपल, आप बोल रहे ना ला पे उठाओ इल्लल्लाह पे रखो, दलील क्या है इसकी? पहले क्यों नहीं, बाद में क्यों नहीं? और अहादीस जितनी भी है, आप बैठते तो आप हाथ ऐसा रखते, हथेली ऐसी रखते और इशारा करते, यानी कब निकल रहा है ये? बैठते ही बोल रहे हो, किसी खास वक्त पे होता तो उंगलियां बता रहे कौन सी उंगली कैसी रखना, कब रखना ये बता रहे, बैठते ही इस तरह से है। तो शुरू से आखिर तक इशारा है, शुरू से आखिर तक है। और इब्न अब्बास की रिवायत में है कि ये दुआ का तरीका है, एक तरीका ये कि पूरे हाथ उठा के अल्लाह से दुआ करे एकदम मजबूर आदमी, एक ये कि चेहरे के सामने हाथ रखे, दोनों हाथ उठा के हथेलियां करके दुआ करे, एक ये कि इशारे से दुआ करे अत्तहियात में, ये दुआ का तरीका है। तो दुआ शुरू से एंड तक है, तो शुरू से एंड तक होना चाहिए, ला इल्ला ये दुआ है क्या? तो शुरू से एंड तक होना चाहिए, अत्तहियात दुआ है, अस्सलाम वालेका यो नबी दुआ है, और इसी तरह से अल्लाह मसल्ली अला मोहम्मद दुआ है, ये अल्लाह मनी दलम तो नफसी दुआ है, ये पूरा, तो तीनों हिस्से दुआ के हैं। तो बहरहाल ये मुस्लिम की रिवायत, इससे मालूम होता है
अंगूठे को इस तरह से बीच की उंगली पर रखा करते थे अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। इसी तरह से वाइल इब्ने हुजर की रिवायत है। अब बाद लोग बोलते हैं ये जो आप बार बार जो इस तरह से करते हो उंगली हरकत देते हो ये कहाँ से आया, और बाद लोग जो हैं उनको ये मजाक लगता है तो क्या करते हैं ये कहते हैं देखो उंगली नमाज में क्या करते हैं चील उड़ी कौवा उड़ा इस तरह से। ये जानते नहीं है, वाकई सुन्नत है, ये सुन्नत है कि इस तरह से एक आदमी उंगली मुसलसल हरकत दे। कल को कोई आदमी खड़ा होकर कहेगा तुम भी इस तरह से हाथ जब नमाज में उठाते हो ईद के दिन तुम भी किसको भगाते हो क्या करते हो, क्या नहीं बोल सकता है? तो आप बताइए ईद के दिन फिर ये करने की हिम्मत क्या है? बोली सुन्नत है। तो ये भी सुन्नत है, आपको नहीं समझ में आ रहा मत बोलो। आप इस तरह से आदमी हरकत दे रहा है इशारा कर रहा है तो ये दुआ है, दुआ का तरीका है, ये अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से साबित है। वाइल इब्ने हुजर कहते हैं कुल्तु लअन्ज़ुरन्ना इला सलाति रसूलिल्लाहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कैफ युसल्ली, मैंने कहा कि मैं आज ज़रूर देखूंगा अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कैसे नमाज पढ़ते हैं। फनज़रतु इलैहि, तो मैंने आपको गौर से देखा। फवसफा, रावी कहते हैं उन्होंने बताया कैसे देखा, कहते हैं ثم قعد अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बैठे। वफ्तरा शरीज लहुल युसरा, बाएं पांव को बिछाया। वदा कफ़हुल युसरा अला फ़क़ीरिही व रुकबतिही अल युसरा, आपने अपने बाएं हाथ को रान पर, बाएं रान पर और घुटने पर रखा, यानी इसको टिकाया रान पर और घुटने पर हाथ भी रखा। वजाल हद मिरफ़क़ीही अल अयमन अला फ़क़ीरिही अल युमना, आपने अपनी यानी कोहनी को अपनी दाई सीधी रान पर रखा। सुम्मा कबदा इथनतैन मिन असाबीही, दो उंगलियां बंद की। व हल्लक हल्कतन, और हल्का बनाया। देखिए कितना तफसील से सहाबी बता रहे हैं, ऐसा हाथ रखा ऐसा रखा, तो इसमें गलती नहीं हुई बोलने में, उनसे बराबर सोच के वह अहतमाम से बोल रहे हैं। आपने दो उंगलियां बंद की फिर हल्का बनाया और कहते हैं कि ثم قبض اثنتين من اصابعه وحلق حلقه ثم رفع اصبعه ثم رفع اصبعه فرأيته, फिर आपने उंगली उठाई। अब बची कौन सी उंगली, ये दो बन ये हल्का, अब ये एक बच गई, तो मैंने देखा आपने इस तरह से किया बैठने के बाद और आपने उंगली उठाई। ثم رفع اصبعه, फिर मैंने देखा आपने उंगली उठाई। فرأيته يحركها يدعو بها, फिर मैंने देखा आप उसको हरकत दे रहे हैं और दुआ कर रहे हैं। सोचिए बाद लोग बोलते हैं वही है, हम भी तो वही बोलते हैं। देखो अत्तहियात में बैठे अशहदु अल्ला पे उठाए इल्लल्लाह पे रखे, उठाए उठाए ना, हुआ ना, इशारा है ना, ये आप समझे नहीं इसको कैसा है। मैंने देखा आपने हल्का उंगलियां बंद की, हल्का बनाया, उंगली उठाई, फिर मैंने देखा कि आपने जो उंगली उठाई आप मुसलसल उसको हरकत दे रहे हैं। तो हरकत का जिक्र उंगली उठाने के बाद आ रहा है, और हरकत दे रहे थे युहर्रिकुहा यदउ बिहा, आप उंगली को मुसलसल हरकत दे रहे थे और उससे दुआ कर रहे थे। यदउ बिहा, मालूम है उंगली उठाने के बाद हरकत है, और उंगली कब उठाए, जब हाथ रखे, हाथ रखने के बाद उंगली इस तरह से हल्का बनाए उठाए और मुसलसल दुआ करते रहे हरकत देते रहे। कुछ लोग क्या करते हैं उसको रखते हैं उठाते हैं रखते हैं उठाते हैं, ऐसा नहीं है। ये कैसा है, उंगली उठाने के बाद आदमी इस तरह से उंगली उठाया और आदमी इस तरह से हरकत दे, एकदम ऐसा भी नहीं करे एकदम, उसके सामने वाला बोले क्या हो रहा है इसको भाई, जिन विन तो नहीं आया इसके अंदर। बाद लोग एकदम ही जोर जोर से ऐसे हरकत देते हैं, बाजू वाला परेशान हो जाता, वो अत्तहियात पढ़ने के बजाय सूरह फातिहा पढ़ने लग जाता है। जिसको मालूम नहीं है बोले कुछ तो हो रहा है, पहली बार अगर किसी का साबे का पेशा है इसमें जिन तो नहीं आ रहा भाई। तो ऐसा आदमी आहिस्ता से हरकत दे, इसलिए शेख बिन बाज कहते हैं कि हरकत खफीफ होना चाहिए कि अपनी सुन्नत अदा हो जाए और किसी की नमाज खराब भी नहीं हो। आप आहिस्ता आहिस्ता दीजिए हरकत दी, इस तरह से नहीं उठा के रखना रखना उठाना, इस तरह से नहीं, आप हरकत दें इस तरह से, उठाने के बाद हरकत है, उठाया रखा उसमें नहीं है, उठाया और हरकत दे रहे हैं, तो ऊपर के ऊपर हरकत देना चाहिए। ये ना सही की रिवायत है और सही रिवायत है, इससे मालूम हुआ कि मुसलसल हरकत देना भी हदीस में आया है। आपने उंगली उठाई और मैंने देखा आप उसको हरकत दे रहे हैं, क्या समझ में आता है इससे? उर्दू में बोलेंगे तो भी वही समझ में आता जो हम कर रहे हैं।
दो रकातों में बैठने की कैफियत क्या है और चार रकातों में या तीन रकातों में बैठने की कैफियत कैसी है। वाइल इब्ने हुजर रदी अल्लाह तआला कहते हैं अतैतु रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फराइतुहु यरफउ यदैहि इदाफ्तताह सला हत्ता युहादिया मनकिबैहि व इदा अरादा अन यरका। मैं अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आया, मैंने देखा आपने रफुल दैन किया जब नमाज शुरू की, और आपने उसको दोनों कंधों के बराबर किया, और जब आपने रुकू किया तब भी। वह इदा जला सफिर रकातैन, जब आप दो रकतों पर बैठते अवजा अलयुसरा व नसब अलयुमना, आप बाएं पांव को उल्टे पांव को बिछा देते और सीधे पांव को खड़ा कर देते, सीधे पांव को सीधे कदम को खड़ा कर देते थे। मालूम हुआ दो रकतों पर बैठने की यही कैफियत है। बाद लोग दो रकतों में भी तवर्रुक करते हैं, इसकी दलील कोई सही दलील मेरे इल्म में नहीं है। इस हदीस से जो कि सही रिवायत है मालूम होता है कि दो रकतों पर बैठना ऐसा है कि आदमी क्या करे, बाया पांव बिछा दे और सीधा पांव खड़ा कर दे। ये नसई की रिवायत है। इसी तरह से पहले और दूसरे तशाउद में बैठने की कैफियत में फर्क है। मोहम्मद इब्ने अम्र इब्ने आता कहते हैं अबू हुमैद साइदी की हदीस में फ़ैदा जलसा फिर रकअतैन, जब वो दो रकतों पर बैठे जलसा अला रिजलिहिल युसरा व नसब अलयुमना, बाएं पांव को बिछाया और सीधे कदम को खड़ा किया, ये दो रकतों पर बैठे। वैदा जलसा फिर रकअतिल आखिरा, और जब आखिरी रकत में बैठे कद्दम रिजलहुल युसरा व नसब अलयुमना व नसब अलउखरा, अपने बाएं पांव को इस तरह से बीच में से निकाला कद्दम रिजलहुल युसरा, यानी इस तरह से ये कदम आपका बाया सीधा पांव खड़ा है और आप इस तरह से इसको बीच में से आप निकाल रहे हैं, यानी इसके आगे से आप कदम इस तरह से बिछा के लेंगे, इसको तवर्रुक कहते हैं। वक़ाद अला मकादती ही, और आप अपनी सुरीन पर बैठ गए, यानी अपनी ही उस पर इस तरह से बाई सुरीन पर बैठ गए। ये बुखारी की रिवाज है। अत्तहियात के अल्फाज क्या हैं, तशाउद किसको कहते हैं, इब्न मसूद कहते हैं अल्लमनी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम व कफ़ी बैन कफ़ैह अत्तशाहुद, मुझको अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अत्तहियात तशाहुद सिखाया और मेरी हथेली आपकी दोनों हथेलियों के बीच में थी। बाद लोगों ने इसी मुसाफे की दलील ली है, मुसाफा अत्तहियात सिखाते वक्त में नहीं है, मुसाफा कब है, मुलाकात के वक्त में, जुदा होते वक्त में, ये तालीम के वक्त में मोहब्बत के तौर पर हाथ में हाथ देना है, इससे मुसाफे की दलील साबित नहीं होती। अलबत्ता यह साबित होता है कोई आदमी किसी का मोहब्बत से दोनों हाथ ऐसे एक हाथ में अपने दोनों हाथों से एक हाथ पकड़ ले, कोई बुरा नहीं है, अच्छा है, नबी से साबित है, लेकिन यहाँ मुसाफे का तस्किरा नहीं है। तो मुझको अत्तहियात सिखाया कमा युअल्लिमुनी अस्सूरत मिन अल-कुरान, जैसे आप मुझे कुरान की कोई सूरत सिखाया करते थे। कैसे, अत्तहियातु लिल्लाहि वस्सलावातु वत्तय्यिबातु वस्सलामु अलैका अय्युन नबी व रहमतुल्लाहि व बरकातुहु السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمدا عبده ورسوله وهو بين ظهرانينا, जबकि आप हमारे सामने हमारे दरमियान थे। فلما قبض, जब आपकी वफात हो गई, قلنا السلام يعني على النبي, बाद में हम कहने लगे السلام عليك ايها النبي कहते थे पहले, बाद में कहने लगे السلام على النبي ورحمه الله وبركاته, तो बाद में अस्सलामु अला नबी कहते थे अस्सलामु अलैका अय्युहन नबी की बजाय, और बा सहाबा बाद में भी अस्सलामु अला नबी कहते थे। तो दोनों में से जो भी आदमी चुन लें कोई मसला नहीं है। इसको इमाम अल बुखारी ने रिवायत किया है। तशाहुद जोर से पढ़ें कि आहिस्ता, अत्तहिया जोर से पढ़ें, आहिस्ता आहिस्ता पढ़ना चाहिए। अब्दुल्लाह बिन मसूद रदी अल्लाह तआला फरमाते हैं मिनस सुन्नति अन युख्फिया तशाहुद, सुन्नत यह है कि तशाहुद यानी अत्तहियात आहिस्ता से पढ़ना चाहिए। ये अबू दाऊद और तिर्मिजी की रिवायत है। अल्लाह तशाउद के बाद अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद पढ़ना चाहिए। अब्दुर्रहमान इब्ने अबी लैला कहते हैं लकियनी काब इब्ने उजरा, मुझसे अबू काब इब्ने उजरा मिले, काला फकाला अला उहदिया लका हदीयतन समितुहा मिन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, कहा तुझको एक हदिया दूँ जो मैंने अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सुना। फकुलतु बला, मैंने कहा ज़रूर। فأهدها لي, दो मुझको हदिया। فقال سألنا رسول الله صلى الله عليه وسلم, हमने अल्लाह के रसूल صلى الله عليه وسلم से पूछा। فقلنا يا رسول الله كيف الصلاة عليكم أهل البيت, اے اللہ کے رسول آپ پر
अहले बैत पर दुरूद कैसे पढ़ें, सलात कैसे पढ़ें। फ़इन अल्लाह कद अल्लमना कैफ़ नुसल्लिम अलैकुम, इसलिए कि अल्लाह ने ये तो सिखा दिया कि हम आप पर सलाम कैसे कहें। قال قولوا, आपने कहा कहो, اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد, اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد। इस तरह से तुम दुरूद पढ़ो। इसको इमाम अल-बुखारी और मुस्लिम दोनों ने रिवायत किया है। तो अत्तहियात में सलात भी है और सलाम भी है। लोग बोलते हैं तुम लोग सलाम नहीं पढ़ते नबी पे, हम तो सलात से पहले सलाम पढ़ते हैं। सलाम है कि नहीं? लोग हमको बोलते तुम सलाम नहीं पढ़ते नबी पर, सल्लु अलैहि वसल्लिमु तस्लीमा है। तो कुरान में तो सलाम पहले है, सलाम बाद में। नमाज में हम पहले सलाम पढ़ते फिर सलात पढ़ते हैं, बोलते कि नहीं? अस्सलामु अलैका अय्युहन नबी व रहमतुल्लाहि व बरकातुहु, क्या है? सलाम है। उसके बाद अल्लाहुम्म सल्ली अला मुहम्मद, क्या है? सलात है। तो हम सलात भी पढ़ते हैं और सलाम भी पढ़ते हैं, जैसे नबी ने सिखाया वैसा पढ़ते हैं। तो फिर लोगों का ये कहना, ये लोग सलाम नहीं पढ़ते, या नबी सलाम अलैका गाने की तरस पर पढ़ना, नए नए जैसे गाने आते जाते वैसा पढ़ते उसकी ट्यून पे, कुछ पुराने गाने निकाल के कोई लाता, अच्छा मौलवी साहब को भी मालूम है ये गाना, गाने की ट्यून पे आप पढ़ रहे हैं सलाम, क्या बना रहे आप? यानी नबी को गाने की स्टाइल में आप सलाम भेज रहे, अपना सोचो। तो ये नहीं होना चाहिए, ये नहीं होना चाहिए। तो इससे मालूम हुआ कि यानी दुरूद भी अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सिखाया है। इसी तरह से दुरूद के बाद में चार चीज़ों से अल्लाह की पनाह मांग लेना चाहिए। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इदा तशहद अहदुकुम फलयस्तईद बिल्लाह मिन अरबा, जब तुम में से कोई तशहुद पढ़ ले वो चार चीज़ों से अल्लाह की पनाह मांगे। यकूल, वो यूँ कहे, اللهم إني أعوذ بك من عذاب جهنم ومن عذاب القبر ومن فتنة المحيا والممات ومن شر فتنة المسيح الدجال, اللہ میں چار چیزوں سے تیری پناہ مانگتا ہوں, کس سے؟ جہنم کے عذاب سے, قبر کے عذاب سے, زندگی موت کے فتنے سے, اور مسیح الدجال کے فتنے سے, اس کے شر سے۔ یہ چار چیزیں ہیں جن کے فتنے سے اور عذاب سے پناہ مانگنا چاہیے اللہ کی۔ اس کو امام مسلم نے روایت کیا ہے۔ اسی طرح سے ایک دوسری دعا بھی آئی ہے۔ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ انہوں نے کہا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے کہ علمنی دعا ان ادعو بہ فی صلاتی, اے اللہ کے نبی مجھ کو ایک دعا سکھائیے جو اپنی نماز میں میں کہا کروں۔ قال قل اللہم انی ظلمت نفسی ظلما کثیرا ولا یغفر الذنوب الا انت فاغفر لی مغفرۃ من عندک وارحمنی انک انت الغفور الرحیم, کہ یہ دعا آپ نے سکھائی کہ اتحیات کے بعد آخر میں آدمی یہ دعا پڑھے۔ تو وہ بھی ثابت ہے, یہ بھی ثابت ہے, لیکن اس کا حکم دیا اور یہ پوچھنے کے بعد سکھایا, اس کی تاکید زیادہ ہے۔ سمجھ میں آ رہا ہے کہ آپ نے خود حکم دیا اور انہوں نے کہا کیا دعا مانگو بتائیے, تو پوچھنے پہ دعا سکھائی۔ تو دونوں میں تاکید کس کی ہوگی زیادہ؟ جس کو خود سے حکم دیا ایسا کہو۔ انہوں نے کہا کہ کیا پڑھوں, کہا ایسا پڑھو۔ تو دونوں کرنا چاہیے, لیکن زیادہ تاکید ان چار چیزوں کی سے اللہ کی پناہ مانگنا ہے۔ اس حدیث کو امام بخاری اور مسلم دونوں نے روایت کیا ہے۔ آخری چیز نماز کی اتحیات, تشہد, درود اور تعوذ, اور پھر جو چاہے دعا, اس کے بعد آخری کیا بچ گیا ابھی؟ سلام بچ گیا ابھی, اتنا ہی, اس کے بعد سلام ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں مفتاح الصلاة الطهور وتحريمها التكبير وتحليلها التسليم, نماز کی چابی پاکی ہے یعنی وضو, اور اس کو حرام کرنے والی چیز تکبیر ہے۔ تکبیر بولتے ہی بات کرنا حرام, کھانا کھانا حرام۔ آدمی افطار کے بعد جیب میں کچھ رکھ کے نماز میں کھا سکتا؟ کتنی رکعت ہوئی بازو والے کو پوچھ سکتا؟ نہیں۔ تو اس میں حرام ہو جاتا ہے, کھانا پینا بات کرنا سب حرام ہو جاتا ہے۔ وہ تحلیل ہوا التسلیم, اور یہ جو چیزیں حرام ہو چکی تھیں وہ حلال کرنے والی چیز کیا ہے؟ التسلیم یعنی سلام۔ سلام سلام سے بات کرنا, کھانا پینا حلال ہو جاتا ہے۔ اس کو امام احمد, ابو داؤد, ترمذی اور ابن ماجہ نے روایت کیا اور صحیح روایت ہے۔ سلام کیسے پھیریں گے؟ دائیں بائیں۔ سعد ابن ابی وقاص کہتے ہیں کنت ارى رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم
یسلم عن یمینہ وعن یسارہ حتی اری بیاض خدہ، میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا کرتا تھا، آپ اپنے دائیں اور بائیں سلام پھیرتے تھے یہاں تک کہ آپ کے گالوں کی سفیدی مجھ کو دکھائی دیتی تھی۔ معلوم ہوا کہ یہ سلام دائیں اور بائیں پھیرنا چاہیے، یہ مسلم کی روایت ہے۔ سلام کے الفاظ کیا ہیں؟ عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ عنہ کہتے ہیں ان النبی صلی اللہ علیہ وسلم کان یسلم، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سلام پھیرتے، ان یمینہ وعن شمالہ دائیں اور بائیں، حتی یری بیاض خدہ یہاں تک کہ آپ کے گالوں کی سفیدی گوراپن دکھائی دیتا تھا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ، دونوں طرف آپ اس طرح سے کہتے تھے، یہ ابو داؤد کی روایت ہے۔ تو یہ نماز اس طرح سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے آئی ہے۔ آپ نے دیکھا ہوگا، اتنا تو ہم کو بھی نہیں معلوم ہے، یعنی اتنا حدیث میں آیا ہے۔ بعض لوگ کہتے ہیں کہ حدیث میں سب ہے کیا؟ اتنا تو ہے، اتنا تو بعض لوگ بولتے ہیں یہ ہے کیا وہ ہے کیا، پہلے اتنا تو کرو، پہلے اتنا کرو، اور جو تم کو نہیں مل رہا ہے وہ بھی ڈھونڈیں گے، وہ بھی بتائیں گے، لیکن پہلے اتنے پہ تو آؤ۔ اتنے پہ اگر عمل کرتے تو ہم دوسرا بتائیں گے، اتنے پہ بھی اگر عمل نہیں کر رہے تو اور کام دینا کہ یہ لاؤ، رکو میں ایسا سیدھا ہاتھ ادھر ہی ہونا چاہیے، الٹا ہاتھ ادھر ہی ہونا چاہیے۔ تو اس طرح کی باتیں بعض اوقات لوگ بحث مباحثے کے لیے کرتے ہیں۔ پہلے جو ثابت ہے آپ اس پہ عمل کرو، اس کے بعد جو ثابت ابھی تک کہ دکھائی نہیں دے رہا، جس میں اجتہاد کی ضرورت ہے یا جس میں ڈھونڈنا پڑے گا، وہ ڈھونڈ کے بھی بتایا جائے گا۔ لیکن اتنی نماز آدمی پڑھ لے تو اس کی نماز کیا ہو جاتی ہے؟ نبوی طریقے پر نماز ہو جاتی ہے۔ باقی رہا یہ کہ دوسری دلیلیں دوسروں نے جو دی ہیں ان کا کیا، تو ان کو انشاءاللہ رمضان کے بعد مستقلاً ہم کورس کی شکل میں ایک ایک مسئلے کو لے کر، ایک بار تو دس ایک ساتھ ہو گئے، اب کیا کریں گے، ایک ایک مسئلے کو لے کے، دو دو مسئلے کو لے کے ہم انشاءاللہ دن بھر کا ایسا کوئی پروگرام رکھیں گے جس میں دلائل کی صورت میں ساری بحث ہوگی، ان کی دلیل ہماری دلیل، ان کی دلیل ان کی دلیل، سب اس کا جو ہے تحقیقی اس میں انشاءاللہ مکالمہ یا جو بھی ہوگا اس کے اندر مطالعہ اس میں پیش کریں گے۔ تو آپ لوگ جو نئے ہیں اس میں، جن کو معلوم نہیں یہاں کیا ہوتا، وہ یاد رکھیں کہ اس طرح کے کورسز ہوتے ہیں، سال میں کئی کورس ہوتے ہیں جن میں نوٹس بھی دیے جاتے ہیں۔ تو آپ لوگ کوشش کریں کہ اتوار کو یہاں جو درس ہوتا ہے اس میں بھی آئیں، اس کے علاوہ جو کورسز ہوتے ہیں اس میں بھی آئیں، تاکہ قرآن و سنت کی بات ہم کو معلوم ہو۔ ہمارے باپ دادا ایسا کرتے تھے، تمہارے باپ دادا کیسا کرتے تھے، دو چھوڑ کے ان کو، وہ گئے اپنی قبروں میں، اللہ ان سب کی مغفرت کرے۔ لیکن اب ہم کو کیا کرنا ہے، قبر میں ہمارا سوال ہونے والا ہے باپ دادا کا ہونے والا ہے نہیں ہونے والا ہے، تو ہم اس کا خیال رکھیں۔ مزید اسی کے ساتھ ساتھ مسلمانوں کے لیے رمضان مبارک ہے، اس میں دعا کریں روزے کی حالت میں، روزے کے علاوہ مسلمانوں کے جو بھی حالات دنیا میں ہیں ان کے لیے دعا کریں، اللہ تعالیٰ تمام مسلمانوں کے مسائل کو حل فرمائیں، اور جو بھی مسلمان ہندوستان میں ہوں یا باہر ہوں، جو بھی پریشان ہیں کسی بھی ملک میں ہوں، تو اللہ تعالیٰ ان کے مسائل کو حل فرمائیں، اور جو بھی ان کو پریشان کر رہے ہیں اللہ تعالیٰ ان کو ہدایت دے، ان کو ظلم جبر سے رکنے کی توفیق عطا فرمائیں۔ اور اس میں یاد رکھیں کہ بعض اوقات یعنی انٹرنیٹ ایک بعض اوقات فتنے کا ذریعہ بھی بنتا ہے، اور جھگڑے آپس میں پیدا کرنا اور جوش جذبات یعنی ابھارنے کا ذریعہ بنتا ہے، یہ کلپ وہ کلپ جو ہو رہا ہے اللہ تعالیٰ اس کو حل فرمائیں، ان کی مدد جیسے کر سکتے ہیں، یہاں سے کوئی کچھ جمع کیا، کپڑے ہیں، پیسہ ہے، کھانا ہے، جو بھی ہے، جو بھی ادارے ہندوستان میں کئی ادارے ہیں، اور ہر مکتب فکر کے دیوبندی، بریلوی، اہل حدیث، جو بھی لوگ ہیں اپنے اپنے طور پر، وہ جو بھی ان سے ہو سکتا ہے روپے پیسے کھانا کپڑا جمع کر کے پہنچا رہے ہیں۔ اللہ سب کو، سب کی کوششوں کو قبول فرمائے، جو بھی کر رہے ہیں مسلمان بھائی کے لیے کر رہا ہے، مسلمان کر بہت اچھی بات ہے۔ تو جہاں بھی ایمانداری کے ساتھ آپ کو دکھائی دیتا ہے کہ یہ پہنچا رہے ہیں، آپ ان کو تعاون کریں، یہاں جا کے نعرے لگانا، یہ کرنا، اس سے تھوڑا پرابلم پیدا ہوگا، اس سے ان کا مسئلہ حل نہیں ہوگا، یہاں اپنے لیے مسائل پیدا ہوں گے۔ جو بھی ہوا آپ جانتے ہیں، زیادہ میں تبصرہ نہیں کرنا چاہتا ہوں، میں ایسی چیزوں پہ بات زیادہ کرتا بھی نہیں ہوں، لیکن یہ بات یاد رکھیں کہ رات میں فارغ وقت ملتا ہے، ذرا ایک چیز بتاتا دیکھ موبائل میں انٹرنیٹ پہ سے، ایسا مت کیجئے۔ جذبات کسی کے بھڑکیں، اگر وہ باہر جا کے کچھ بھی کرے گا اور کسی کا نقصان ہوگا، مسلمانوں کی جان، مال، عزت اور ان کی زندگی خطرے میں آئے گی، اس کے ذمہ دار آپ ہوں گے۔ تو ایسا کچھ کیجئے مت کہ جس سے لوگوں کے جذبات بھڑکیں اور وہ غلط کام کریں۔ آپ تو دیکھ بھی کیا، آپ چپ بیٹھ گئے، دوسرا آپ جس کو دکھا رہے وہ کیا کرے گا، آپ گارنٹی دے سکتے ہو اس کی؟ باہر جا کے کچھ بھی، کسی کو بھی مار دیا اس نے، آپ کیا کرو گے؟ کہیں کوئی کسی آسام کا بیچارہ پڑھنے کو آیا یہاں پہ، کوئی اس کو مار رہا ہے، کوئی آدمی فلاں اس کو معلوم بھی نہیں ہے کون ہے، وہ چین کا ہے، اس کو بھی مار رہے ہیں، چین میں نے کیا کیا بھائی، میں تو آپ کو سستے موبائل دے رہا ہوں۔
आप उसको मार रहे हैं। मुसलमान जालिम नहीं होता है। किसी आप बताइए कोई पड़ोस के मुल्क में, सऊदी में या किसी मुल्क में, किसी मुसलमान ने किसी को मारा, कोई आदमी आपके आपके आपकी खुद धुलाई करे, क्यों किया भाई, क्यों मार रहा, तो कम से कम बोल के तो जा। वो बोला वो मुल्क में आप मेरे भाई को तुम्हारे मुसलमान ने मारा, मैं इसलिए मार रहा हूँ। आप जुल्म नहीं बोलोगे इसको, और आप दूसरों के ऊपर जुल्म करोगे, कैसे सही हो सकता है? इस्लाम ये नहीं सिखाता है, इस्लाम ये नहीं सिखाता है, तो ये सही नहीं है, ये सही नहीं है। आप इस चीज़ से बचें, दूसरों को भी रोकें, समझाएं। मैं नहीं समझता आप लोग ये करते हैं, लेकिन जो दूसरे इस तरह के लोग हैं आप उनको इस चीज़ से मना करें, इस तरह की हरकतें करना ये मुनासिब नहीं है। हाँ, आप जो भी मदद उनकी कर सकते हैं आप कीजिए, उनके लिए दुआ कीजिए। हुकूमत के जो जिम्मेदारान हैं वो उनसे उनको रोक सकते हैं, गवर्नमेंट के लेवल पर आप अमन के साथ कुछ चीज़ें उन तक पहुँचाएं, लिख के उलमा साइन करके, इस तरह से जो भी हो सकता है। हुकूमत के भी सामने जाके नारे लगाना ये भी मुनासिब नहीं है, क्योंकि पब्लिक एक बार गर्म हो गई तो ठंडी होती नहीं। फिर मौलवी साहब जितना भी बोले अरे रुको, मौलवी साहब के ऊपर से पब्लिक जाती, उनका चश्मा किधर गया, उनका क्या गया। पब्लिक को बोलेंगे खड़े हो जाओ तो सब खड़े हो जाते, अरे बैठो बैठो तो कोई बैठता नहीं। याद रखिए कि आम आवाम को भड़काना ये अच्छी बात नहीं है। हाँ, मुसलमानों पे कहीं जुल्म हो रहा है, आप कुछ कीजिए उसके लिए, वो ना हो उसके लिए कीजिए, ऐसा कुछ मत कीजिए जो इस्लाम में भी गलत हो, कानूनी तौर पर भी जुर्म हो। पूरा अमन तरीके से ऐसा काम कीजिए जो सही हो। ऐसा भी ना हो कि शुरुआत में अमन है लेकिन बाद में डेंजर बन रहा है, ऐसा भी नहीं होना चाहिए। कुछ चीज़ें कैसी होती है, शुरू में अमन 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 लेकिन बाद में वो ख़तरा बन जाता है, ऐसा भी नहीं होना चाहिए। तो जो भी हो सकता है दुआ करें, कोशिश करें, उनके लिए जो भी ताउन जो भी इदारे हैं उन अगर ईमानदारी से पहुंचाते, ऐसे भी इदारे नहीं कि जमा कर रहे और देखा तो अगले साल बड़ी बिल्डिंग उनकी। मैं नहीं समझता इतना बेगैरत मुसलमान कोई होगा। ऐसे मौके पर जितने भी इदारे हैं सब कर रहे हैं, अल्लाह ताला उसको कबूल फरमाए। जो भी इदारे हैं जो ताउन कर रहे हैं, पैसा रुपया जो भी होता है आपसे उन तक पहुंचाएं और करें। एक ड्रेस कम लो आप, जूते बड़े महंगे पहनते ना, थोड़े सस्ते लो, दो दो ड्रेस तीन तीन ड्रेस ले रहे आप, कुछ थोड़ा कम करो इस मरतबा, पैसा थोड़ा सा उनको भेजो, जो मुसलमान बेचारे परेशान हैं उनको आप भेजो। अल्लाह ताला इसकी तौफीक अता फरमाएं। अकुल कौली हादा वस्तगफिरुल्लाह ली वलकुम।